That is the intellectual property rights and IP management for the start. Mr. Vikas Kasawat, you are our expert for today. Mr. Vikas Kasawat is an alumnus of Rajiv Gandhi School of Intellectual Property Law, IIT Kharagpur. He also holds Master of the Intellectual Property Law. He is a qualified patent attorney and is registered with the Patent Office, Government of India. He is a practicing as an advocate and patent of trademark attorney qualified and registered with the Patent Office and the Trademark Registry, Government of India. He also appointed as project officer of Intellectual Property Facilitation Center, Chandigarh, for 1.5 years. He has 4 journal publications, 4 conference proceedings, and on various IPR issues and concepts besides the articles, newspaper, and the newsletters. He has already delivered around 170 specialized lectures and training program on intellectual property right and cyber law in various institutions and industrial associations. Few of them, they are, that is the Central Detective Training School, Ministry of Home Affairs, Indian Institute of Technology Roorkee, IIT Indore, Ministry of MSME, Rajiv Gandhi National University of Law, Jawaharlal Nehru University, New Delhi, NIT Jalandhar, Academic Staff, Police sponsored by UGC, Indian Society for International Law, that is the MANIT Jaipur, MANIT Allahabad, MANIT Bhopal, and many more that include the Punjab University, University of Allahabad, Himachal Pradesh University. So now I welcome for this to our guest, that is the Mr. Vikas Kasawat, for their lecture. Please, sir, please. Thank you, Rakesh sir, for the brief introduction. And today we will see the basic of intellectual property rights. And I will try to cover the topic with the examples, with the case studies, so that the participants can feel the essence of importance of intellectual property and how to tackle when there is some issues or some dispute related to intellectual property in their personal as well as their professional life. So just I'm sharing my screen. Sir, are you able to see the screen? Yes, sir. Yes, sir, visible. Yes, sir, visible. Okay, 1 second, sir. 1 second. I should put on slides, Sona. Now, sir, the full screen is visible? Yes, sir. So good morning to all. All, including Dr. Akesh Kumar sir, who is the coordinator of the seminar, and Dr. Mukesh Kumar sir, who is also host of the seminar, and all the faculty and students, member of the Rabindranath Tagore University. Today, we will see the importance of intellectual property rights, its legal issues, its technical issues, and what basic knowledge one must have for the at least some very brief and correct knowledge of IPR one must have, so that he can deal the his IPR issues very carefully. So basically regarding intellectual property rights, it is also a property like your normal property, civil property. You have a car, you have a house, you have a piece of land. So that is a civil property, but this is intellectual property. Means like you have some patents, you have some trademarks, you have some copyrights, and you have some designs. So if you register these properties with the Government of India and the Government of India recognize these properties with a certificate, then you can stop other from misusing your property. Suppose you have written a book or a book article and it is a copyright. So no one can reproduce the same chapter, the same book without your permission. And if he or she is doing it, then it's an infringement. Suppose you filed a patent on particular aspect like device to protect the mobile phone breakage. जैसे आपको मोबाइल फोन ऊपर से गिर जाता है कई बार और वो इसका स्क्रीन ब्लड टूट जाता है, तो उसको रोकने के लिए अगर आपने कोई डिवाइस इम्बाइब किया है मोबाइल में, तो उसका पेटेंट आपने करा लिया, तो थर्ड पार्टी कैन नॉट प्रोड्यूस इट. ओके,
So in this way, you have some designs like you see the car, particular car of Maruti car, or it may be some other brand car like Ford. So they have particular design. So you cannot produce the same designs without the permission, or you have to take license. So, and regarding trademark, like suppose Rabindranath Tagore University, some particular logo trademark. So other university cannot open this with the same name or with the same logo. So these are the four basic types of intellectual property rights. And we should try to avoid infringement of any intellectual property. किसी ने अगर कोई पोयम लिखी है तो हमको उसकी बिना परमिशन के उसको रिप्रोड्यूस नहीं करना, उसको पब्लिश नहीं करना हमको. अगर किसी का कोई डिजाइन रजिस्टर है तो वी शुड नॉट फॉलो दैट डिजाइन फॉर आवर प्रोडक्ट लाइकवाइज. और किसी का पेटेंट है तो हम भी उस पेटेंट को वापस पेटेंट फाइल ना करें या फिर उसको यूज ना करें. तो ये एथिक्स हमको फॉलो करनी है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में. वी शुड ट्राई टू क्रिएट ऑन अवर ओन, हम अपना खुद का क्रिएट करें. तो मैं कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आपको बताता हूँ क्या क्या इश्यूज आते हैं. तो ये सब, ये चार तरह की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज है बेसिकली फॉर एकेडमिक पर्पज. One is patent, one is copyright, one is trademark, and one is design. All these properties are registered by Government of India. The rights are granted properly, and you can put a complaint, put an FIR, or put a court case against the third party for any misuse of your intellectual property. Depend on the intellectual property. Some are criminal remedies, some are civil remedy. Like patent and designs are generally civil remedy, but trademark and copyright may fall under criminal remedy. क्रिमिनल रिमेडी मीन्स यू कैन पुट अ पर्सन बिहाइंड बार्स, उसको आप जेल की सजा भी दिलवा सकते हैं अगर आपको लगता है कि मिसयूज ज्यादा हो रहा है. तो ये दो तरह का इसमें है, सिविल और क्रिमिनल. नाउ एक सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं हम लोग. पीटर इंग्लैंड का जो फैब्रिक्स जो आपके ट्राउजर्स वगैरह आते, शर्ट्स वगैरह जो मार्केट में अवेलेबल है, बड़े बड़े शोरूम से इनके अवेलेबल है, भोपाल में भी होंगे. तो इन्होंने अभी एक, आप इनका अगर कुछ एडवर्टाइजमेंट आप फेसबुक या कहीं पे देखेंगे सोशल नेटवर्क, उनका एक एडवर्टाइजमेंट लिखा रहता है ये Introducing Neem and Tulsi Collection, the Indian Collective. So basically, आप अगर नीचे lines पे जाएंगे तो देखेंगे the product is treated with patented technology. So और ये technology क्या आपका? ये simple सा है, novel method of producing dye, applying dye on a textile product, having Neem and Tulsi as an element. So वहाँ पर आपको Neem and Tulsi use करने से क्या होगा? आपको antibacterial और antifungal property आपको इसकी मिलेगी Neem and Tulsi की, और आपको fabric में ये problem नहीं आएगी antibacterial और antifungal की. तो एक Are you are wearing Peter England shirts or Peter England trouser, but you are not able to conceive that okay, this is something related to patent. So patent आपके आसपास चल है, लेकिन आप कभी उसको कभी-कभी feel नहीं कर पाते आप लोग. अब ये इनका एक certificate है. अब अच्छा चलो एक example लेते हैं. Screen पे क्या दिख रहा है? आप can any student can inform screen पे क्या दिख रहा है students को? Wicket is visible sir. Student can I? हाँ सर, स्टूडेंट ऑडियो इज म्यूट सर. नहीं, वन और टू, बिकॉज आई थिंक क्योंकि अपना फोकस स्टूडेंट को मोटिवेट करना है, तो एक दो स्टूडेंट्स को आप ऑन करके रखिए. सर दे विल आंसर इन द चैट बॉक्स. अच्छा, स्टूडेंट कैन आंसर इन द चैट बॉक्स. ओके सर, वन सेकंड, चैट बॉक्स यहाँ पर. हाँ चैट, हाँ तो हाँ चैट बॉक्स पे रिप्लाई कर दीजिए प्लीज. स्टम्प्स, सो अच्छा ये तो कुमार सर ने खुद नहीं लिख दिया, चलिए. हाँ तो स्टम्प्स है. तो ये जो स्टम्प्स अपने अर्लियर दीज स्टम्प्स आर यूज्ड, तो इनमें क्या इश्यूज, स्टम्प्स इनको यूज करने से क्या प्रॉब्लम आती थी कि हमको एग्जैक्ट मोमेंट पता नहीं चलता था जब अपना बॉल है वो विकेट को हिट करता था, या स्टम्प्स आपके बेल्स आपके गिर जाते थे, हवा में हो जाते थे. तो ये स्टम्प हम कैप्चर, ये मोमेंट हम कैप्चर नहीं कर पाते थे. तो ये प्रॉब्लम को देखते हुए अब nowadays we are using this LED stumps, okay? अब ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट, जो प्रॉब्लम थी आपकी पुरानी वाली, इसको सॉर्ट आउट करने के लिए डॉक्टर ब्रोंटे एकरमैन ने एक स्कीम अपना, एक ये इन्वेंशन किया, जिसमें उन्होंने बोला है सिस्टम फॉर इंडिकेटिंग मूवमेंट ऑफ एन आर्टिकल फ्रॉम वन पोजिशन और ओरिएंटेशन टू अनदर पोजिशन और ओरिएंटेशन. तो बेसिकली क्या था, ब्रोंटे एकरमैन ने एक स्टम्प बनाया जिसमें सर्किट था, एलईडी लाइट थी उसमें, ठीक है ना. और उनका कुछ क्लेम इस तरह का, कुछ असेंबली बनाई उन्होंने, और असेंबली में सर्किट, पावर सोर्स, ठीक है, और ये ट्रिगर, एक्टुएटर्स, इंडिकेटर्स, ये सब इन्होंने अपना प्लेस किया प्रॉपर एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन में. और उस टेक्निक से उन्होंने क्या अचीव किया कि जब भी आपके
आपका आपका बॉल उसको स्टंप को टच करेगा और जैसे बॉल्स दोनों बेल्स हवा में होंगी तो ये उस मोमेंट को आपको ब्लिंक कर देगा और उस मोमेंट को आप कैप्चर कर सकते हो एंड देन यू कैन कंपेयर व्हाट इज द पोजीशन ऑफ द बैट्समैन. अगर वो क्रीज पे पहुंचा नहीं पहुंचा उस मोमेंट पे और बेल्स हवा में, इसको कंपेयर करके यू कैन डिसाइड वेदर इट्स अ रन आउट और स्टंप आउट. सो इतना बड़ा प्रॉब्लम इन्होंने सॉर्ट आउट कर दिया इन्होंने एकरमैन ने. और एक एक सिंपल सर्किटरी है ओके, इसमें इसमें इंडक्टेंस भी यूज होता है, रेजिस्टेंस भी यूज होता है, ताकि वो मैं वी कैन डिस्कस लेटर ऑन इन डिटेल. बट मैग्नेटिक इंडक्टेंस वगैरह यूज करके ये लोग पोजीशन को आइडेंटिफाई करते हैं और ब्लिंकिंग होती है इसकी एलईडी की. तो ये जो इन्वेंशन है आपका जो डॉक्टर एकरमैन ने किया है, ये दिस इज वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर द क्रिकेट इवेंट्स सो दैट एक्चुअल रन आउट कैन बी फाइंड आउट. अब नाउ सी द सिचुएशन, ब्रोंटे एकरमैन ने कोई कंपनी को इसको लाइसेंस नहीं दिया. ब्रोंटे एकरमैन हर मैच में स्टंप्स प्रोवाइड करते हैं ऑर्गेनाइजर को और पर मैच वो कुछ लैक्स ऑफ फीस अपनी फीस चार्ज करते हैं. तो मॉर्निंग में स्टंप्स दिए, शाम को वापस ले लेते हैं, यू हैव टू रिटर्न देम एंड दिस इज द पोजीशन. सो पर मैच ये लोग एक लाइसेंस फीस लेते हैं उसका, जो भी ये मिनिमम लैक्स इन लैक्स ऑफ रुपीज. तो एक छोटा सा आपका जो इन्वेंशन है वो काफी आपको मनी दे रहा है, आपको आपको एक फाइनेंशियल गेन दे रहा है. प्लस इन्होंने कहां का है पेटेंट और कर रखा है, जिस जिस कंट्री में इनको लगता है कि मेरा और क्रिकेट में ऑर्गेनाइज होते हैं, जैसे कि इंडिया में होते हैं, पाकिस्तान में होते हैं, श्रीलंका में होते हैं, कुछ अदर वेस्ट इंडीज वगैरह कुछ कंट्रीज हैं जो आपके, और ऑस्ट्रेलिया वगैरह जहां जहां मैचेस होते हैं इंक्लूडिंग दुबई शारजा यूएई वगैरह जहां मैचेस, तो हर कंट्री में जहां जहां मैचेस होते हैं वहां वहां इन्होंने अपना पेटेंट फाइल किया हुआ है. ठीक है जी, प्लीज रिपीट द टॉपिक. स्टूडेंट्स का है कि वो टॉपिक को गेन नहीं कर पाए ड्यू टू वॉइस क्लैरिटी. अभी ठीक है सर, अभी आवाज क्लियर आ रही है? बस ये जो लास्ट का टॉपिक 2 मिनट का रिपीट कर दीजिए. ये स्टंप्स वाला? यस दिस वन. स्टंप्स वाला? यस सर. ओके, तो बेसिकली अभी जो स्टंप्स आते हैं मार्केट में, अभी तक जो आ रहे थे कुछ टाइम पहले तक, तो एक नॉर्मल स्टंप्स होते थे. तो उसमें इश्यूज क्या आता था सर, के आपको जब भी रन आउट होता था तो यू कैन नॉट आइडेंटिफाई द एक्चुअल मोमेंट व्हेन द जब आपका बॉल स्टंप पे टच करता है और जब बेल्स आपके हवा में होते हैं, क्योंकि दोनों बेल्स हवा में होंगे तभी आपका माना जाएगा कि आपका मतलब बॉल ने स्टंप को टच किया है. तो वो मोमेंट कैप्चर करना काफी मुश्किल था. तो उसके लिए डॉक्टर ब्रोंटे एकरमैन ने एक एलईडी स्टंप्स को डेवलप किया, इन्वेंट किया, और ये उनका देखो ये कॉन्फ़िगरेशन था जिसमें उन्होंने एक मिनट वन सेकेंड, ये इनका एक इन्वेंशन था जिनमें इन्होंने एलईडी लाइट्स वगैरह और इंडक्टेंस और रेजिस्टेंस को यूज करते हुए उन्होंने एक सिस्टम बनाया जिसमें जैसे बेल्स आपकी हवा में होंगी दोनों में से किसी भी विकेट की, दोनों की, तो उस मोमेंट को कैप्चर करके आपके एलईडी लाइट ब्लिंक हो जाएगी आपकी. और जैसे एलईडी लाइट ब्लिंक होगी वो मोमेंट आप कैप्चर कर सकते हैं और उसी कोरेस्पोंडेंस आप देख सकते हैं बैट्समैन की पोजिशन क्या है. तो उसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपका बेसिकली जो बैट्समैन है वो क्रीज पे पहुंचा नहीं पहुंचा. तो अब रन आउट, स्टंप्स आउट और हिट विकेट के डिसीजन काफी अच्छे प्रॉपर्ली दिए जा रहे हैं. पहले इशू होता था हमें चूक जाते थे कि यार एक्चुअल मोमेंट क्या था, गलत रन आउट या गलत स्टंप आउट होने के चांसेस बढ़ जाते थे. तो नाउ ब्रोंटन एकरमैन का जो क्लेम है इस पर्टिकुलर उस पे, तो वो एक असेंबली को क्लेम कर रहे हैं जिसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है और एक एलईडी लैंप्स है जो एलईडी लैंप्स ट्रिगर इवेंट पे आपके जल वो ब्लिंक हो जाते हैं, मतलब स्टार्ट हो जाए ग्लोइंग. तो वो जो इन्होंने इस पूरे सिस्टम को पेटेंट किया हुआ है और इस पेटेंट के लिए वो काफी ही अर्निंग हैंडसम अमाउंट. और उन्होंने कहाँ का पेटेंट किया है, जिस जिस कंट्री में इस पेटेंट को यूज करना है, जैसे कि इंडिया में मैचेस होते हैं, अफ्रीका में मैचेस होते हैं, जिम्बाब्वे वगैरह में, कीनिया में मैचेस होते हैं, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, तो जहां जहां मैचेस होते हैं वहां उन्होंने प्रोटेक्ट कर लिया. क्योंकि पेटेंट राइट्स आपको कहां मिलता है, जहां जहां आप प्रोटेक्ट करते हैं. तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड सब जगह प्रोटेक्ट किया हुआ है जहां जहां मैचेस होते हैं. तो ये इसका एक बेस है कि एक सिंपल सा इनोवेशन इन्वेंशन जो एक सिंपल सर्किट पे वो है डिपेंड करता है, जो ट्रिगर इवेंट को आइडेंटिफाई करता है, उससे ये लैक्स ऑफ रुपीस जनरेट कर रहे हैं और पर मैच ये लैक्स ऑफ रुपीस लेते हैं स्टंप को प्रोवाइड कराने के. शाम को एट द एंड ऑफ द मैच यू हैव टू रिटर्न द स्टंप्स टू द ब्रोंटर और ब्रोंटे और हिज रिप्रेजेंटेटिव. तो ये काफी एक मतलब एक बिजनेस मॉडल बन गया इतना सा स्टंप्स का भी और काफी इज अर्निंग लॉट ऑफ मनी. तो पेटेंट्स के कुछ फायदे हैं. अब जब आप पेटेंट्स की बात करते हो, पेटेंट्स बेसिकली आपको न्यू प्रोडक्ट और न्यू प्रोसेस के लिए मिलता है which is technically advanced and which can be used in manufacturing industry. So, हम लोग थोड़ा सा आगे से देखते हैं इसको कैसे. और patent basically 20 years के लिए होता है और ये territorial nature का होता है. अगर आपने इंडिया में patent apply किया तो आपके rights इंडिया में enforce हो सकते हैं. अगर आपको लगता है आपको जापान में करना है, श्रीलंका में करना है या US में करना है, तो वहां पे आपको patent apply करना पड़ेगा.
और लगभग सभी एरिया में आपको पेटेंट ग्रांट हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, बायोटेक्नोलॉजिकल, फार्मास्यूटिकल, केमिकल साइंस, एवरीवेयर। कुछ लाइफ साइंस में कुछ रेस्ट्रिक्शन है, जहां पर आप लिविंग बॉडी को पेटेंट नहीं कर सकते, क्लोन को पेटेंट नहीं कर सकते, वो कुछ है कुछ है। और या फिर प्लांट रिलेटेड कोई प्लांट को पेटेंट नहीं कर सकते, बाकी सब चीजों का पेटेंट कर सकते। तो बहुत प्रोडक्ट एंड प्रोसेस कैन बी पेटेंटेड। अभी आप लोगों ने, अगर आप लोग अगर अखबार वगैरह फेसबुक या कुछ फॉलो कर रहे हैं, तो अभी डेली बास्केट और बिग बास्केट का भी बड़ा इशू आ रहा है। तो ये इशू आपका ट्रेडमार्क का इशू कहलाएगा, जो जो नाम से रिलेटेड है। तो बिग बास्केट वाले कह रहे हैं कि डेली बास्केट में बास्केट वर्ड यूज आ रहा है। तो ये एक अभी डिस्प्यूट चल रहा है, अभी ये अंडर प्रोसेस है, देखते हैं क्या आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। क्योंकि बास्केट तो कॉमन वर्ड है, बास्केट मतलब जहां पर आप सामान डालते हो, तो कहते हैं ना बास्केट, जो ट्रॉली को कुछ लोग बास्केट ही बोल देते हैं, शॉपिंग बास्केट, बास्केट। तो ये डिस्प्यूट अभी चल रहा है, इसको अपन बाद में देखेंगे, लेकिन इस तरह के डिस्प्यूट ट्रेडमार्क के डिस्प्यूट में आते हैं। और अभी आपने देखा होगा एक आपका जो ये कॉकरोच को मतलब उसके लिए, कॉकरोच के ट्रीटमेंट के लिए एक आता है लक्ष्मण रेखा करके, एक सोल्यूशन आता है आपका, जो आप किचन में या कहीं ऐसी जगह लगा सकते हैं, यहाँ पर आपके कॉकरोच वगैरह ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो इन्होंने, किसी ने लक्ष्मण चक्कर, लक्ष्मण रेखा और सेम सिमिलर लोगो इन्होंने यूज किया है, तो इसको भी नोटिस दिया गया है। तो इस तरह की एक्टिविटीज इंफ्रिंजमेंट में आती है ट्रेडमार्क के। तो आप लोगों को इन एक्टिविटी से बचना है, इनसे दूर रहना है। या फिर कुछ इस तरह के इश्यूज भी ट्रेडमार्क के हो सकते हैं आपके, मोनेको बिस्किट है और क्रेको बिस्किट है, हाइड एंड सीक एंड पीके बू है। तो देखिए आप सिमिलर पैकेजिंग स्टाइल, सिमिलर बिस्किट शेप, तो इस तरह के डिसीजन। तो इसमें क्या होगा, पार्ले का ओरिजिनल है डिजाइन और इसने जो फ्यूचर कंज्यूमर ने इनको कॉपी किया एक तरह से, देखिए आप क्रैकर किंग और क्रेको। तो इस तरह के जो भी डिस्प्यूट्स हैं जिसमें ट्रेडमार्क, जिसमें लेबल आता है आपको ट्रेडमार्क पे आते हैं, तो आपको इन डिस्प्यूट से बचना है, आपको अपना प्रोडक्ट या सर्विस को डिफरेंट गेटअप देना है। ये अपना हो गया था, आई थिंक ये भी हमारा हो चुका है। अब कुछ इस तरह के इश्यूज से भी आपको थोड़ा सा बचना है, अगर डेटोल ऑलरेडी एस्टेब्लिश ब्रांड है, तो आप डेवटोल, DEVTOL, डेवटोल विद द सेम लोगो, इस तरह का अगर आप कुछ सैनिटाइजर बनाते हैं, तो इट में आल्सो क्रिएट अ कंफ्यूजन। सो इन चीजों से आपको बचना है, ये ट्रेडमार्क डिस्प्यूट्स में आते हैं। अगर आप कोई भी बिजनेस, आप क्योंकि स्टार्टअप के लिए भी इन्होंने लिखा है स्टार्टअप स्ट्रेटेजी, तो स्टार्टअप अगर कोई भी अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो उनको कोई भी ऐसा ट्रेडमार्क या लोगो यूज नहीं करना जो ऑलरेडी यूज में है और ऑलरेडी उसका अच्छा रेवेन्यू है, अच्छा वेल नोननेस है, उससे आपको बचना है। तो इन्होंने डेवटोल वालों ने जब यूज किया, तो ये लोग जो डेटोल कंपनी है, रैकेट बैंक के जरिए कोर्ट में गए, दिल्ली हाई कोर्ट में, और इनके फेवर में ऑर्डर दिया कोर्ट ने, और बोला कि डेटोल इज ओरिजिनल एंड डेवटोल इज अ कॉपी ऑफ द डेटोल। सो इट में कंफ्यूज द कस्टमर इजिली कंफ्यूज जाएंगे, डेवटोल को ले आएंगे डेटोल समझ के। तो इस तरह के केसेस में कोर्ट फेवर करता है जो ओरिजिनल जिसका ओरिजिनल ट्रेडमार्क होता है। ये चीज को आपको ध्यान रखना है। और जैसे प्योरवेल आ रहा है, तो प्योरवेल इस तरह के नाम को यूज नहीं करना, इट इज अ लुक अलाइक प्रोडक्ट, तो ये ट्रेडमार्क इंफ्रिंजमेंट पे आएगा। तो आप लोगों को देखना है कि थोड़ा सा स्पेलिंग चेंज करके आप लोग सोचें कि हमारा प्रोडक्ट डिफरेंट हो गया, या थोड़ा लोगो चेंज करके डिफरेंट, तो ही नहीं, आपको ओवरऑल चेक करना है। अगर ओवरऑल सिमिलरिटी लगती है, तो यू शुड अवॉइड यूजिंग द सेम और सिमिलर ट्रेडमार्क। तो कुछ ट्रेडमार्क के एग्जाम्पल्स हैं, BSNL, बाटा, टाटा, गोदरेज एक्सेट्रा, तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं, आप लोग समझ सकते हैं इजीली, और ट्रेडमार्क की वैल्यू समझ सकते हैं आप। एक रेबन के पे जो लेबल होता है, उससे आपके गूगल की वैल्यू कितनी बढ़ जाती है आप समझ सकते हैं। अदरवाइज अगर वो लेबल अगर हटा दें, तो आप यू वॉन्ट परचेज द गूगल। तो ट्रेडमार्क इज बेसिकली मार्क, कोई सा भी मार्क जिससे आपके प्रोडक्ट को आइडेंटिफिकेशन मिल जाए। अब नाइके का जो राइट सिंबल है, द राइट सिंबल, यू कैन आइडेंटिफाई इट एज अ नाइके, तो एनी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैन बी ट्रेडमार्क। ओके, एप्पल का जो हाफ एप्पल कटा हुआ आता है, उससे आप पता चला सकते हैं कि एप्पल का इलेक्ट्रॉनिक आइटम है। तो एनी ग्राफिक, वहां पर नाम भी नहीं लिख रहा, मैकडोनल्ड का एम से आप पहचान जाते हैं मैकडोनल्ड। तो एनी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन विच कैन आइडेंटिफाई योर गुड्स और सर्विस कैन बी अ ट्रेडमार्क। सबसे अच्छी बात है ट्रेडमार्क की, इट इज अ अनलिमिटेड आईपी, आप इसको रिन्यू कराते जाइए, आपको इसका बेनिफिट ले सकते हैं। पेटेंट्स 20 ईयर्स के लिए होते हैं, डिजाइन 15 ईयर्स के लिए होते हैं, और कॉपीराइट्स आपका कुछ लाइफ ऑफ ऑथर प्लस 60 ईयर या लाइफ या फिर 25 ईयर्स, डिपेंड ऑन द, जैसे कि फोटोग्राफिक वर्क है या लिटरेरी वर्क है, वो डिपेंड करेगा। लेकिन आपका ट्रेडमार्क ऐसा, आप अनलिमिटेड आप इसको रिन्यू कर सकते हो, आपकी नेक्स्ट जनरेशन भी इसको यूज कर सकती है, हर साल हर 10 ईयर में रिन्यू कराए। तो ट्रेडमार्क इस तरह के होते हैं, वर्ड मार्क भी हो सकता है आपका रेनबेक्सी, इट कैन बी एब्रिविएशन मार्क VIP, इट कैन बी लेटर्स BMW, इट कैन बी आर्बिट्री वर्ड एप्पल फॉर कंप्यूटर्स। अब एप्पल से तो कंप्यूटर का कोई लेना देना नहीं है, और चेरी फॉर पॉलिश, तो पॉलिश के अंदर चेरी भी नहीं होता जो आप लोग शू पॉलिश होता है,
तो लेकिन ये आर्बिट्री वर्ड है तो ये भी एक अच्छा ट्रेडमार्क है और न्यूमेरल्स भी हो सकता है 8 PM 555 वॉशिंग केक्स इस तरह का कुछ भी हो सकता है ना 24/7 सर्विलांस तो ये भी आपका ट्रेडमार्क हो सकता है। अब ये बताइए कि ये सामने आपको क्या दिख रहा है स्क्रीन पे मुकेश सर आप बताइए मिनरल वाटर बॉटल सर हाँ इसको बोलते हैं पैकेज ड्रिंकिंग वाटर बोल सकते हैं हम लोग ठीक है क्योंकि पानी भरा हुआ है तो अब आप अपना ऑन रखिएगा मैं एक इंक्वायरी अगर ये पैकेज ड्रिंकिंग वाटर आपको भोपाल हबीबगंज स्टेशन पे अगर इस तरह का पानी बेचेगा इस कंडीशन में तो आप इसको ले पाएंगे क्या नहीं सर क्योंकि आप क्यों नहीं लेंगे इसका दो कारण है आप बोलेंगे सर मुझे पता ही नहीं है कि इसका सोर्स क्या है इसको कौन बना रहा है इसको तो ये बहुत बड़ा इशू है लेकिन पानी की लेकिन अगर अपन देखें तो पानी की क्वालिटी बिल्कुल बराबर है जितनी ब्रांडेड वाटर की लेकिन इसमें एक लेबल मिसिंग है और उस लेबल मिसिंग से आपका क्या डिसीजन चेंज हो रहा है आप डिसीजन नहीं ले पा रहे लेकिन यही पानी की बोतल पे अगर मैं ये इतनी सी लेबलिंग कर देता हूँ तो आपका डिसीजन चेंज तो मैंने क्या किया एक लेबल लगाया उस पर तो जब तक ये लेबल अवेलेबल नहीं होगा तब तक आप डिसीजन नहीं ले पाएंगे तो ट्रेडमार्क की इतनी बड़ी वैल्यू कि उस लेबल लगाने से वो जो पानी को आप परचेज नहीं कर पा रहे थे अब ले रहे हैं तो इसीलिए बिस्तेरी और एनी एक्वाफिना और एनी कंपनी इज वेरी कंसर्न अबाउट द ट्रेडमार्क क्योंकि ट्रेडमार्क से अपना प्रोडक्ट सेल कर पा रहे हैं। और नेक्स्ट स्लाइड देखिएगा तो लोग क्या करते हैं लोगों को पता है कि बिस्लेरी से फेमस ब्रांड तो लोग इस तरह की चीजें शुरू कर देते हैं बेलसरी बिल्सरी और बिस्लेरी तो सिमिलर मार्क्स लोग यूज कर रहे हैं तो बट इट कम्स अंडर इंफ्रिंजमेंट। तो जो भी स्टूडेंट्स सुन रहे हैं यहाँ पर उनको ध्यान रखना है कि ये इन चीजों से बचना है वो ये आर्गुमेंट नहीं कर सकते सर मेरा स्पेलिंग का एक वर्ड आगे एक वर्ड पीछे मैं तो BIL बिल्सेरी यूज कर रहा हूँ बिस्लेरी नहीं कर रहा तो इन चीजों से आपको बचना है ठीक है ये एक ट्रेडमार्क के थोड़ा ध्यान रखना। अब ये निकिता वत्स का क्वेश्चन आया हम लोग पेटेंट पे भी आने वाले हैं बस थोड़ा ट्रेडमार्क का मैंने बेसिक बता दिया तो इन चीजों का ध्यान रखना है कि कॉपी नहीं करना हमको इस तरह से थोड़ा देख सकते हैं आप लोग एंड ट्राई टू अडॉप्ट द गुड ट्रेडमार्क लाइक स्विगी है जोमेटो इस तरह के मार्क को अडॉप्ट करना है आपको सिंपल मार्क अडॉप्ट नहीं करने टेस्टी ट्रीट डेरी बेस्ड ये नहीं करना आपको वरना लोग इजीली कॉपी कर लेंगे। अब जैसे आपका डेरी बेस्ड है तो मैं डेरी गुड कर दूंगा डेरी तो मैं यूज कर सकता हूँ कॉमन वर्ड है लेकिन अगर मेरा मार्क स्विगी लैक्मे या फिर जोमेटो है तो मैं जोमेटो प्लस या जोमेटो स्मार्ट यूज नहीं कर सकता क्योंकि जोमेटो अपने आप में एक यूनिक वर्ड है अगर जोमेटो स्मार्ट को यूज करते तो आप क्या सोचोगे जोमेटो की सर्विस है तो ऐसा मार्क यूज करना जिसकी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस हो ऐसा नहीं पिज्जा हट उनका पिज्जा हट है तो मैं पिज्जा पहले से रख लूंगा पिज्जा तो मैं भी यूज कर सकता हूँ तो ट्राई टू अडॉप्ट द पॉइंट वर्ड विच इज इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस विच इज अ डिफरेंट ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। तो आप अगर कुछ लोग इंदौर से हो तो आपको पता होगा पिज्जा घर एक किसी ने फास्ट फूड रेस्टोरेंट खोला था तो पिज्जा हट वालों ने फिर केस कर दिया था और उनको रोका था कारण उन्होंने लिख तो पिज्जा घर दिया था लेकिन डिवाइस हट का यूज किया था देखो आप घर के ऊपर हट बनवा जो तो इस तरह के जो लोग स्मार्ट ट्रिक्स अपनाते हैं वो फिर वो कोर्ट में उनको चैलेंज कर दिया जाता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कॉपी से बचें। ये आप लोग ये भी नहीं सोच सकते कि बाटा चलो शूज बनाए तो चलो मैं बाटा के नाम से शर्ट्स बनाने लग जाता हूँ बाटा के नाम से स्टेशनरी बनाने लग जाता हूँ क्योंकि बाटा अपने आप में एक बहुत बड़ी रिनाउंड कंपनी है वेल नोन कंपनी है जैसे रिलायंस है तो रिलायंस के आजकल सारे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं रिलायंस का आपको पेट्रोल पंप भी मिल जाएगा आपको पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स भी मिल जाएंगे रिलायंस के आपको फुटप्रिंट्स भी मिल जाएंगे रिलायंस के आपको मोबाइल कम्युनिकेशन तो जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उसके ट्रेडमार्क को आपको अवॉइड कर ठीक है ना। आप ये नहीं सोच सकते कि चलो रेनॉल्ट है तो रेनॉल्ट तो पेन बना रहा है स्टेशनरी बना रहा है तो मैं रेनॉल्ट के नाम से शूज बनाने लग जाता हूँ रेनॉल्ट के नाम से मैं शूटिंग शर्टिंग बनाने लग जाता हूँ या फिर स्पोर्ट आइटम बनाने लग जाता हूँ वो अलाउड नहीं है। तो इस तरह के डिस्प्यूट चलते थे स्टारबक्स सरदार बक्स तो ये भी एक डिस्प्यूट था तो इन्होंने रिजोल्व कर दिया सरदार बक्स वालों ने बोला कि हम सरदार जी बक्स यूज करेंगे तो इस तरह से आप रिजोल्व भी कर सकते हैं थोड़ा चेंज करके उनसे बातचीत करके नेगोशिएट करके है ना। तो कोर्ट में जाते हो तो आप ये नेगोशिएट भी कर सकते हैं तो उन्होंने सरदार बक्स वालों ने बोला ठीक है हम सरदार जी बक्स कर देते हैं और वो उन्होंने अपना ट्रेडमार्क इस तरह से कर दिया तो स्टार बक्स से थोड़ा दूर हो गया अभी। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कैसे नेगोशिएट करना है कैसे बातचीत करनी है कैसे रिजोल्व करना है मैटर को। अब आप लोग सब वाकिफ है BMW इज अ बिग ब्रांड तो कुछ लोगों ने DMW स्टार्ट कर दिया ई रिक्शा के लिए तो BMW और DMW आर वेरी सिमिलर इन फोनेटिक्स भले ही वो ई रिक्शा के लिए हो जो BMW अभी नहीं बना रहा लेकिन DMW और BMW को सुन के आपको एक लगेगा कंपनी आर रिलेटेड। तो इस
on this basis court granted injunction in favor of BMW and against DMW. तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी, छोटी छोटी चीजें ट्रेडमार्क में, बहुत बड़ी चीजें नहीं है, लेकिन ध्यान रखनी है। एक लास्ट एग्जांपल है ट्रेडमार्क का, बजाज इलेक्ट्रिकल्स वालों का और गौरव बजाज का। तो कुछ लोगों को ये थोड़ा सा रहता है कि सर मेरा सरनेम भी टाटा है तो मैं भी ऐसा करता हूँ, टाटा ऑटोमोबाइल्स लॉन्च करते हो कि मेरा सरनेम भी टाटा है, या मेरा सरनेम भी बिड़ला है तो मैं बिड़ला सीमेंट बनाने लग जाता हूँ। ऐसा नहीं है, अगर कोई ट्रेडमार्क ऑलरेडी रजिस्टर्ड है और वेल नोन मार्क है तो भले आपका सरनेम उससे मिलता जुलता हो, यू कैन नॉट यूज द मार्क। जैसे कि यहाँ पर आपने देखा होगा, ये गौरव बजाज ने क्या किया, अपना बजाज स्टोर और बजाज अपना बजाज स्टोर नाम से इन्होंने स्टार्ट किया। मैं लोगों दिखाता हूँ, ये देखिए लोगो, आप इनका इनका लोगो था पावर्ड बाय बजाज एक्सीलेंट अपना बजाज स्टोर। तो इससे क्या चीज, क्या फील आ रही है आपको मुकेश सर, बता सकते हैं इस लोगो को देखिए क्या फील आ रहा है आपको? सर ये बजाज का कुछ मतलब कि बाई प्रोडक्ट इस टाइप का कुछ हो सकता है, क्योंकि बजाज में तो बहुत सारी चीजें हैं सर। मतलब आपको ये बजाज फाइनेंस, आपको ये फील आ रही है कि ये बजाज से रिलेटेड प्रोडक्ट है या बजाज की सर्विस है? हाँ, लेकिन इट वाज गिवन बाय पर्सन गौरव बजाज। तो अब आप एज ए नॉर्मल कस्टमर क्या फील करेंगे, बजाज का प्रोडक्ट है यहाँ से ले लो आप। अब बजाज की जो बजाज, हाँ, बल्कि बजाज का जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी डिफरेंट है, उसका ISI सर्टिफिकेशन डिफरेंट तरीके का होता है, उनकी स्टैंडर्ड डिफरेंट होते हैं। तो यहाँ पर लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट तो इनसे ले लेंगे, लेकिन अगर प्रोडक्ट की क्वालिटी घटिया निकली तो बजाज को ब्लेम करेंगे, तो उनकी रेपुटेशन डाउन होगी। इसीलिए कंपनीज अगर कोई डुप्लीकेट या फिर सिमिलर मार्क यूज करता है तो इन पे एक्शन लेती है। तो ये चीजों को बहुत बड़ा ध्यान रखने वाली बात है कि आपका सरनेम कुछ भी हो, अगर वो ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है तो आप उसको यूज नहीं कर सकते। ठीक है, थोड़ा सा ये कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर मेरा सरनेम। एक चीज मैं पूछना चाह रहा था, जैसे कि मतलब कि बजाज लिखा है उसके ऊपर मतलब इमेज लिखा है, तो ट्रेडमार्क दोनों मिला के होगा, मतलब किसी ने ट्रेडमार्क रजिस्टर करा दिया दोनों को मिला के, और कोई दूसरी कंपनी है तो फिर सिर्फ इमेज को, मतलब आधा पोर्शन आप ट्रेडमार्क को ही यूज करके कुछ अपना कुछ चलाने के लिए करें, तो उसमें भी कुछ इंफ्रिंजमेंट का कुछ बोल सकते हैं क्या? नहीं, उसमें बेसिकली डिपेंड, एक्चुअली डिपेंड करता है कि जो ट्रेडमार्क, जो ट्रेडमार्क तो लिखा हुआ है सर, लेकिन वो इमेज बजाज से रिलेट नहीं करता है। नहीं, लेकिन देखो अब अपना बजाज स्टोर एक्सीलेंट और बजाज का बी, तो ऐसा इसमें लिखा पावर्ड बाय बजाज, जैसा लगता है बजाज इसको स्पॉन्सर कर रहा है। अच्छा, हाँ हाँ। अब मेक माई ट्रिप वालों ने अपना एक डोमेन नेम लॉन्च किया था ओके टाटा बाय .com, वहां पर एक वर्ड आ रहा था टाटा। आप लोग सॉफ्टवेयर से, तो जो लोग भी टाटा सर्च करते थे डोमेन ओके टाटा बाय बाय, तो इतना उसका सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन इतना बढ़ गया कि जो लोग टाटा साल्ट या टाटा स्टील को भी सर्च करे तो सबसे पहले ओके टाटा बाय .com पे लैंड अप कर रहे थे। बेनिफिट तो मिल रहा है, तो उनके पास कंप्लेन आने लगी, सर आप लोगों ने अपना ये पोर्टल भी स्टार्ट कर दिया क्या? तो जहां पर कस्टमर को कंफ्यूजन हो जाए वहां पर ट्रेडमार्क में डिस्प्यूट प्लेंटिफ के फेवर में जाता है। ठीक है ना, तो ये बहुत मतलब बेसिकली इट्स अ वेरी थिन लाइन, लेकिन आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि हम कहीं गलत तो नहीं करें ना, हम लोग गलत तो नहीं करें ना, ये काफी इंपॉर्टेंट वो एस्पेक्ट है। तो ये एक्सोन वाला भी एक इशू था, तो लॉट ऑफ इश्यूज आ रहे हैं, लेकिन अपने टाइम थोड़ा अपने को पेटेंट की तरफ जाना है, तो इस तरह से काफी सारे। लेकिन मेडिसिन के केस में हमको काफी ध्यान रखना है, ये दोनों ब्रांड मेडजोल है, एक पेंटाप्राजोल एक मिडाजोलम है। तो पेंटाप्राजोल तो गैस्ट्रिक इश्यूज के लिए, मिडाजोलम आपके सिडेशन, जहां पर कुछ पर्टिकुलर एरिया में ऑपरेशन करना है आपको और उस एरिया को सुन करना है तो वहां पर आपको मिडाजोलम इंजेक्शन लगाते हैं। और पेंटाप्राजोल जैसे किसको गैस्ट्रिक इश्यूज रहता है उसके लिए, तो आप देखिए एक ही ब्रांड से आ रहा है मेडजोल, एक तो गैस्ट्रिक इश्यूज के लिए, एक सिडेशन पर्पस के लिए। तो आप सोचिए जिसको सिडेशन पर्पस वाले को अगर आपने, जिसको सिडेशन देना आपने उसको पेंटाप्राजोल दे दिया, तो उसको तो बेचारे का, उसको तो उसका जो ऑपरेशन होगा तो बेचारा परेशान हो जाएगा, क्योंकि पेंटाप्राजोल का पर्पस तो गैस्ट्रिक इश्यूज से सुन। तो ऐसे जो चीजें हैं वो लाइफ के लिए काफी क्रिटिकल हो सकती है, तो ये चीजें हमें ध्यान रखना है कि आपको कभी लगे इस तरह का इश्यू तो आप रिपोर्ट कर सकते हो ड्रग रेगुलेटर को कि सर इस तरह के कंफ्यूजिंग मार्क्स आ रहे हैं, और है ना, तो ये क्योंकि कस्टमर के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो ये सब चीजें ट्रेडमार्क डिस्प्यूट में आती है। अब एक कॉपीराइट की बात करें हम लोग, अब कॉपीराइट जो आप लोग काफी लोग, आप लोग पेपर्स लिखते हैं, आप लोग अपने पोएम्स लिखते हैं, आप लोग म्यूजिक डेवलप करते हैं, आप लोग सॉफ्टवेयर बनाते हैं, तो जो भी आप लोग सॉफ्टवेयर कोड डेवलप करते हैं वो आपका कॉपीराइट में आएगा। जो भी आप लोग पेपर लिखते हैं वो आपका कॉपीराइट में आएगा। सपोज कीजिए आपने कुछ एक प्रोजेक्ट बनाया, उसको पर्टिकुलर वे में प्रेजेंट किया, तो उसके स्टेप्स बताए समझाए, तो वो भी आपका कॉपीराइट में आता है। ठीक है ना, तो एनी वर्क, एनी ओरिजिनल वर्क कैन बी कॉपीराइट।
अच्छा कॉपीराइट में एक अच्छी बात यह कि कॉपीराइट इज ऑन एक्सप्रेशन नॉट ऑन आइडिया। आपने न्यूटन्स लॉ को एक्सप्लेन किया अपनी लैंग्वेज में तो आपका कॉपीराइट हो गया। मैं भी अपने लैंग्वेज में इसको एक्सप्लेन कर सकता हूँ क्योंकि आइडिया में भी कॉमन वो तीन लॉज है न्यूटन्स के, ठीक है, ग्रेविटी एक्शन अपोजिट रिएक्शन वाला वो है, एक एक टेंडेंसी होती है ग्रेविटी की अपनी और खींचने की, तो दो तीन लॉज है वो आप आइडिया विल बी सेम बट योर एक्सप्रेशन विल बी डिफरेंट माई एक्सप्रेशन विल बी डिफरेंट। जैसे आप लोग कंप्यूटर साइंस से कोई एल्गोरिथम लिखा आपने एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को, कोई आईओटी बेस्ड कोई डिवाइस बनाया तो उसका पर्टिकुलर सेंसर मैकेनिज्म है उसको डेटा रिसीव करने का, डेटा सेंड करने का, डेटा फेच करने का, तो आपका एक्सप्लेनेशन डिफरेंट हो सकता है, मेरा एक्सप्लेनेशन डिफरेंट, लेकिन उसका पर्पस सेम हो सकता है। तो ये जैसे आपने काफी सारी मूवीज देखी होगी आपको लगता होगा यार दोनों की स्टोरी सेम है, लेकिन आप देखते हो कि यार दोनों के म्यूजिक डिफरेंट है, लिरिक्स डिफरेंट है, कोरियोग्राफी डिफरेंट है, शूटिंग लोकेशन डिफरेंट है, कॉस्ट्यूम डिफरेंट है, लेकिन उनका स्टोरी सेम है। तो क्योंकि आइडिया तो सेम हो सकता है लेकिन उसका एक्सप्रेशन विल बी डिफरेंट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है जो भी आप लोग कॉपीराइट में आपका आता है, अगर आपने कोई कोड लिखा पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए तो दूसरा सेकंड पर्सन कैन ऑल्सो राइट ए कोड विद अ डिफरेंट स्टेप्स, वो भी कैलकुलेट कर सकता है नंबर्स को, आप भी कैलकुलेट करो, लेकिन उसका प्रोग्रामिंग अलग होगा आपका अलग होगा, ये चीज आपको ध्यान रखनी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी आप लोग कॉपीराइट के लिए क्लेम करना चाहते हैं तो उसको अपने आपको ईमेल करते रहेंगे। जैसे सपोज कीजिए आपने कोई आज कोड लिखा तो उसको पीडीएफ बना के अपने आपको ईमेल कर दो। इफ क्योंकि अगर कोई 15 डेज बाद कोई आदमी क्लेम करता है कि सर ये कोड मैंने लिखा है तो यू हैव प्रूफ कि सर चेक माय ईमेल बिफोर 15 डेज आई ऑलरेडी ईमेल द पर्टिकुलर कंटेंट टू माय सेल्फ। तो ये आप कुछ प्रूफ रख सकते हैं अपने पास जिससे आप प्रूव कर सके कि ये कंटेंट मैंने ऑलरेडी डेवलप किया था। अगर आप कहेंगे नहीं नहीं सर मैंने तो वैसे डेवलप कर लिया था मैं प्रूफ नहीं कर सकता तो फिर कोर्ट में बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और एक तरीका है आप अपना कॉपीराइट रजिस्टर करा सकते हैं, ये भी एक ऑप्शन है। तो नो प्रोटेक्शन ऑन थीम और आइडिया, प्रोटेक्शन ओनली ऑन एक्सप्रेशन, ये आपको ध्यान रखना है। और सॉफ्टवेयर के लिए आप किस में जाएंगे, कॉपीराइट में जाएंगे, ठीक है। अगर आपने एक सिंपल सॉफ्टवेयर बनाया जिसमें कोई सिंपल कैलकुलेटिंग कैलकुलेशन सॉफ्टवेयर है, कोई बहुत टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्व आउट नहीं कर रहा, तो फिर आप केवल उसको कॉपीराइट में जाएंगे। और अगर आपको लगता है कोई सॉफ्टवेयर ऐसा है जिसमें हार्डवेयर से इंटरेक्ट कर रहा है, कुछ पर्टिकुलर हार्डवेयर से इंटरेक्ट कर रहा है, तो आप पेटेंट में भी जा सकते हैं विद सम कंडीशंस। तो ये आपको कॉपीराइट के बारे में था थोड़ा सा। तो कुछ एक्सेप्शंस भी है कॉपीराइट के, जैसे आप लोग कॉलेजेस में आप बच्चों को नोट्स डिक्टेट कराते हैं, कुछ फोटोकॉपी करते हैं बुक्स वगैरह की अपने पढ़ने के पर्पस से, तो वो एक्सेप्शन में आता है, वहां पर कॉपीराइट का इंफ्रिंजमेंट लागू नहीं होता। तो जो भी कॉलेज की एक्टिविटीज है उसमें मोर ऑर लेस कॉपीराइट का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है, लेकिन अगर आप किसी और के कंटेंट को अपना कंटेंट शो करते हो तो कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट में आ सकता है, ठीक है। जैसे किसी ने कोई बुक लिखी और आपने उस तीन पेपर निकाल के अपना नाम लिख दिया क्रिएटेड बाय प्रोफेसर डॉक्टर समथिंग समथिंग, तो वो गलत हो सकता है, आपको ऑथर की ओरिजिनलिटी को हाइड नहीं करना, ठीक है, ये चीज ध्यान। अच्छा अब एक डिफरेंट एस्पेक्ट पे आते हैं जो होता है इंडस्ट्रियल डिजाइन। बेसिकली आप यहाँ पर देखें तीन माइक्रोस्कोप आपको दिख रहे हैं, तीनों की एक रिजोल्यूशन कैपेसिटी है, सब 100x 100 टाइम्स रिजोल्व करता है। अब जब तीनों की रिजोल्यूशन कैपेसिटी, तीनों का फंक्शन बराबर है, तीनों की कैपेसिटी बराबर है, तो तीनों की एफिशिएंसी बराबर है, तो अगर मैं देखूं तो इनमें क्या डिफरेंस लग रहा है, मुझे लग रहा है डिफरेंस इनके आउटर शेप एंड कॉन्फ़िगरेशन में। जो क्लेस्ट्रॉन का अलग है, प्राइमोवर्ट का अलग है, और ये लेफ्ट वाले का अलग शेप एंड कॉन्फ़िगरेशन है, तो इसको भी हम लोग प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल डिजाइन। अब देखिए ये इसको हम बोलते हैं कंपास या फिर प्रोट्रैक्टर कुछ बोलते हैं, तो ये दोनों का फंक्शन सेम है, दोनों से आपको सेम रेडियस का आपको सर्कल मिलेगा, ठीक है, उसका डायमीटर बराबर होगा, लेकिन क्या डिफरेंस है, दोनों आर्टिकल सेम है, फंक्शनलिटी सेम है, लेकिन कहाँ डिफरेंस है हमारा, हमारा डिफरेंस है डिजाइन पे। तो इस एस्पेक्ट को भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में हम कवर करते हैं, इसको बोलते हैं डिजाइन। ये देखो ये डस्टबिन है, सेम आर्टिकल सेम फंक्शन बट डिफरेंट है, तो ये भी आपका डिजाइन में है। तो इस तरह की अगर कोई इनोवेशन आपका है, जब आपको लगता है कि फंक्शनलिटी में कोई एनहांसमेंट नहीं हो रहा, तो यू कैन गो फॉर डिजाइन रजिस्ट्रेशन। ये कौन सा आपको स्क्रीन पे कौन सी कंपनी का है आपका जो दिख रहा है सर, अब, किल्ले। हाँ, तो ये किल्ले, तो कुमार सर ने बताया किल्ले का बोतल है, कहीं किल्ले लिख नहीं रहा, मुकेश सर आप भी देख सकते हैं किल्ले कहीं नहीं लिख रहा है इस पे। लेकिन मुकेश सर ने कैसे आइडेंटिफाई कर लिया किल्ले का है? बॉटल शेप सर, शेप से, तो मींस शेप इज आल्सो ए डिस्टिंक्टिव फीचर, तो इसीलिए इसको डिजाइन रजिस्ट्रेशन देते हैं। अब अदरवाइज सर बिस्लेरी या कुछ और भी नाम दे सकते थे, लेकिन सर ने नहीं दिया, क्योंकि इनको ही इज अ लर्नर, इनको इनको पता है कि ये पर्टिकुलर शेप पर्टिकुलर कंपनी से बिलोंग करता है, इसीलिए डिजाइन का भी एक राइट होता है।
आप दूर से यू कैन आइडेंटिफाई फ्रॉम द के भाई ये सियाज गाड़ी है या डिजायर का कार है, यू कैन इजीली आइडेंटिफाई फ्रॉम द, तो वो जो शेप एंड कन्फेक्शन वो भी आपका डिजाइन का पार्ट है. तो ये चीज ध्यान रखनी है आपको, डिजाइन इज ऑल्सो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. और डिजाइन रजिस्ट्रेशन के लिए बहुत एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस नहीं, एक रूटीन प्रोसेस है जिसमें आपको सारे व्यूज आपको सबमिट करने पड़ते हैं. ये राइस कुकर है, इसका देखो फ्रंट व्यू कैसा रहेगा, लेफ्ट व्यू कैसा रहेगा, राइट व्यू कैसा रहेगा, बैक साइड व्यू कैसा रहेगा, इसका टॉप व्यू कैसा रहेगा, इसका पर्सपेक्टिव व्यू कैसा रहेगा, ये सारे व्यूज आपको सबमिट करने हैं डिजाइन ऑफिस को इन पर्टिकुलर स्पेसिफिक फॉर्मेट. फिर वो उसको चेक करेंगे कि भाई ठीक है कोई एग्जिस्ट तो नहीं करता ना. आफ्टर दैट दे विल ग्रांट अ सर्टिफिकेट टू यू. तो ये डिजाइन में होता है क्योंकि उनको राइस कुकर तो ऑलरेडी आ रहा है लेकिन इस पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन में किसी का नहीं आ रहा, तो ये आपका आ जाएगा डिजाइन. कुछ क्वेश्चंस हैं हम लास्ट में लेंगे इसको, ठीक है ना, तीन क्वेश्चंस इकट्ठे हुए हैं. तो ये आपका पेटेंट का मैंने थोड़ा बताया था, अब पेटेंट का अपन एक्चुअल शुरू करते हैं हम लोग. अब अपने अब जो भी टाइम है हमारा सारा पेटेंट पे डिवोट होगा. सर कितना टाइम ले सकते हैं अपन? सर है अभी, कोई दिक्कत नहीं, आधा घंटे तो पूरा है ना अपने पास. यस सर, यस आप लोग ठीक है. तो आप लोग सॉफ्टवेयर लाइन से कंप्यूटर साइड से, तो आपने देखा होगा कोई एक सिंपल लैपटॉप है उसमें कितने सारे कंपोनेंट्स होते हैं. स्टोरेज का अलग डिवाइस, स्टोरेज का अलग होता है आपका, आपका मदरबोर्ड अलग होता है उसका, इसको उसके वायरलेस कीबोर्ड भी उसका हो सकता है, उसके बाद बैटरी भी हो सकती है, उसका डिस्प्ले भी हो सकता है. तो 5-6-7-8-10 अलग अलग कंपोनेंट हो सकते हैं. और हो सकता है कि डिस्प्ले का पेटेंट किसी और के पास हो, बैटरी का पेटेंट किसी और के पास हो, कीबोर्ड का पेटेंट किसी और के पास हो, वायरलेस का, मदरबोर्ड का पेटेंट. तो एक जो लेनोवो कंपनी है या आपका डेल कंपनी या जो भी कंपनी है इसकी अलग अलग कंपनी एचपी है, हो सकता है वो अलग अलग पेटेंट इनसे लाइसेंस लेके आपको प्रोडक्ट दे. तो एक पर्टिकुलर पेटेंट में आपके मल्टीपल पेटेंट हो सकते हैं, ध्यान रखना. ऐसा नहीं सिंगल, एक मोबाइल फोन में हो सकता है 15-20 पेटेंट हो, उसका सिम स्लॉट का अलग पेटेंट हो सकता है, चार्जिंग स्लॉट का अलग पेटेंट हो सकता है, ठीक है, उसका टच स्क्रीन का अलग पेटेंट हो सकता है, उसको जूमिंग का अलग पेटेंट हो सकता है, उसके कैमरे का अलग पेटेंट हो सकता है. तो ये मल्टीपल पेटेंट्स आपके हो सकते हैं, ये ध्यान रखना आप. और पेटेंट आपके एक सिंपल एक इंडिजिनियस प्रोडक्ट के लिए भी पेटेंट हो सकता है. जैसे कि आप देखते हैं अफ्रीकन कंट्रीज है, वहां पर बहुत बड़ा इशू है कि इलेक्ट्रिसिटी का बड़ा प्रॉब्लम है वहां पर. तो उन लोगों ने इस तरह से एक पोर्ट डिवाइस किया है, टू लेयर पोर्ट, जहां पर आप दोनों लेयर के बीच में सैंड भर देंगे और उसके अंदर पानी चला देंगे और ऊपर पानी से ढक देंगे. तो ये जो मिट्टी का जो पोर्ट है, इसमें जब आप सैंड के ऊपर पानी चलाते हैं, भरते हैं, तो सारी जो अंदर की हीट है बाहर निकल जाएगी और अंदर ठंडा एनवायरमेंट क्रिएट हो जाएगा. जैसे अंदर ठंडा एनवायरमेंट क्रिएट होगा, आपको आपका जो फूड प्रोडक्ट है, जैसे कि आपके आलू है या फिर टमाटर है, इस तरह के टोमेटोज वगैरह जो है, वो उसको एक मिनिमम टेम्परेचर मिलेगा, थ्रेशोल्ड, और आपके प्रोडक्ट खराब नहीं होगा. तो जहां पर इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम हुआ, इतना अच्छा सोल्यूशन, तो एक सिंपल सोल्यूशन भी आपका पेटेंट के लिए जा सकता है. इन्होंने देखो कुछ भी नहीं किया, देखिए एक सिंपल सा देखिए आप, ये इसका प्रैक्टिकल प्रोडक्ट है और ये आपका इलस्ट्रेटिव रिप्रेजेंटेशन, सैंड, वाटर, स्टोर्ड फूड, डैम्प क्लॉथ, आउटर पोर्ट, अनग्लेज्ड इनर पोर्ट, तो ये सब चीजें हैं. तो सारी जो गर्मी अंदर का जो बाहर निकल जाएगा और अंदर ठंडा एनवायरमेंट मिलेगा, इवेपोरेशन हो जाएगा और आपका फूड आपका पेरिश नहीं होगा. तो ये छोटी छोटी इनोवेशंस भी आपके पेटेंट में जा सकते हैं. कुछ इस तरह के पेटेंट, आपका जो शूज है उसको बड़ा छोटा कर दो, वो भी आपको पेटेंट हो सकता है. तो एक सिंपल आइडिया भी पेटेंट के लिए जा सकता है, प्रोवाइडेड इट इज सॉल्विंग अ टेक्निकल प्रॉब्लम. तो ये एक पेटेंट का एक मिनिमम एक स्ट्रक्चर होता है कि पहले हम देखते हैं कि सब्जेक्ट मैटर पेटेंटेबल है नहीं है, फिर चेक करते हैं इसमें नोवल्टी एस्पेक्ट कितना है, फिर इन्वेंटिव एस्पेक्ट देखते हैं, फिर यूटिलिटी देखते हैं, फिर देखते हैं सारा डिटेल पूरा अवेलेबल है नहीं है, उसके बाद आप पेटेंट एप्लीकेशन फाइल करते हैं, तभी वो ग्रांट हो सकता है. तो बेसिकली ये तीन एस्पेक्ट आपके पेटेंट्स के होते हैं, नोवल्टी, इन्वेंटिव एस्पेक्ट और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन. तो नोवल्टी मीन्स एनी न्यू फिजिकल फीचर, लाइक अभी आप लोग कार्बन फाइबर अलॉय यूज करते हो, पहले आयरन था, तो आपने जो कार्बन फाइबर अलॉय को डेवलप किया आयरन से, तो वो आपका एक नोवल्टी दिखाता है. इस तरह से आप लोग एलईडी देखते हो, सीएफएल देखते हो, सिंपल बल्ब देखते हो, जब आप एलईडी को देखते हो तो क्या आप देखते हो आप लोग कि सेम वोल्टेज पे आपको ज्यादा ब्राइटनेस मिल रही है, तो ये आपका इन्वेंटिव एस्पेक्ट हो सकता है. इस तरह से इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन क्या होता है, आपका जो भी प्रोडक्ट आपका इंडस्ट्री में बन सकता है, यूज हो सकता है, वो इंडस्ट्रियल पे. तो अगर तीनों क्राइटेरिया अगर आपके सेट हो रहे तो आप पेटेंट के लिए जा सकते हैं. पेटेंट एक प्रोसेस के लिए भी हो सकता है, एक मशीन के लिए भी हो सकता है, एक कंपोजिशन ऑफ मैटर के लिए भी हो सकता है, एक इंप्रूवमेंट के लिए भी हो सकता है, और आपका आर्टिकल ऑफ मैन्युफैक्चर के लिए भी हो सकता है. जैसे सिंपल चेयर अवेलेबल है, तो आपने चेयर विद फुटरेस्ट बना दिया, रोटेटिंग चेयर बना दिया, तो आपका ये इंप्रूवमेंट हो गया. आपका कंपोजिशन ऑफ मैटर जैसे ड्रग्स और मेडिसिन, पेंट्स, ये आपका कंपोजिशन हो गया. आर्टिकल ऑफ मैन्युफैक्चर का
सीट चेयर पेंसिल इस तरह के एग्जांपल्स हैं। मशीन में आपने देखा मोटराइज्ड डिवाइस जैसे कि लीफ काटने के लिए या पेड़ों की छटाई करने के लिए उसको क्लीन करने के लिए जो मशीन आती है उसको मशीन में हो सकता है। प्रोसेस आपको प्रोसेस कुछ भी हो सकता है, प्रोसेस ऑफ ट्रांसफरिंग द डेटा, प्रोसेस ऑफ हीटिंग अ पर्टिकुलर सॉल्यूशन, तो प्रोसेस आपका वो स्टेप बाय स्टेप कुछ भी हो सकता है। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं। तो 20 इयर्स के लिए होता है, टेरिटरी वाइज होता है। अब चाहते हैं प्रॉब्लम सॉल्यूशन अप्रोच पे। तो एक एग्जांपल देखिए आप यहाँ पर, ये दिस इज अ बाइसाइकिल। अब इसको कितना स्पेस चाहिए पार्किंग के लिए आप देख सकते हैं, जितना बाइसाइकिल का इसका लेंथ है। तो बाइसाइकिल का लेंथ जनरली 1.5 मीटर के आसपास होता है, 1.5 या 2 मीटर के आसपास। तो 1.5 या 2 मीटर की आपको स्पेस चाहिए पार्किंग के लिए। तो अगर इतनी स्पेस है तो आप पार्किंग कर सकते हो। तो कुछ साइंटिस्ट ने इसका सॉल्यूशन निकाला। इन्होंने बोला कि हम इसको इस तरह से पार्क कर सकते हैं वर्टिकल। तो जैसे वर्टिकल आप पार्क करोगे तो आपका इतना सारा स्पेस आपका सेव हो जाएगा। तो जब हमने क्या किया, एक प्रॉब्लम सोल्व करी स्पेस की विद टेक्निकल मीन्स, तो ये आपका एक पेटेंट का एक सब्जेक्ट मैटर बनता है। आप लोग घर पे कपड़ों को प्रेस करते हैं, इस्त्री करते हैं, जो हम लोग घर पे आयरनिंग करते हैं, तो कई बार आपने देखा होगा कि अर्जेंट फोन आ गया या हमारा ध्यान डाइवर्ट हो गया या अपने डोरबेल बजी। तो ऐसा हो सकता है एक केस में हम लोग आयरन को कपड़े पे छोड़ के बाहर आ जाए, डोरबेल अटेंड करने आ जाए, कॉल अटेंड करने आ जाए, कुछ कोई बच्चे ने कुछ डिस्टर्बेंस कर दिया, कुछ न्यूएंस क्रिएट कर दिया। उस वक्त पे क्या होगा, आपका जो फैब्रिक है उसके ऊपर आयरन ऐसे कैसे रखा रह जाएगा और आपका क्लोथ जल जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो इन्होंने एक सॉल्यूशन दिया इन साइंटिस्ट ने कि जैसे ही आपका हाथ उस हैंडल से हटेगा, यहाँ पर मैंने बता भी रखा है आपको क्या क्या 14 इज अ हैंडल, देख सकते हैं 14 है। जैसे आपका हाथ वहां से हैंडल से हटेगा तो एक्चुएटर आइडेंटिफाई करेगा कि आपका हाथ हट गया है और वो अपने आप एक नीचे देखिए, आप देखिए 22A है और 22BA लेग्स है कि अपने आप नीचे आ जाएंगे और आपके आपका सोल प्लेट अपने आप ऊपर कपड़े से अलग हो जाएगा। मतलब ये तो प्लेट है, इसके नीचे ये आ गया आपका लेग्स और कपड़े नीचे आ गए तो गैप आ गया, तो आपका कपड़ा जलने से बच जाएगा। तो एक सिंपल सा एक एक्चुएटर डिवाइस लगा रखा है जो आपको उसको नीचे कर देगा, सेंस करके उसको लेग्स को नीचे ले आएगा। तो एक कितना सा इन्वेंशन है, लेकिन एक पेटेंट ग्रांटेड इन्वेंशन है। तो इस तरह की सोच अगर आप बना सकते हैं सोल्यूशन के लिए तो पेटेंट के लिए वी कैन गो अहेड। अब ये एक इसका क्लेम है के सोल प्लेट है आपका और सेपरेशन मैकेनिज्म है जो आपको जो लेग को लिफ्ट कर देगा और आपको दूर कर देगा। तो एक एग्जांपल से समझाया हुआ। एक दूसरा एक एग्जांपल ले सकते हैं आपका ऑटो शट ऑफ वाला। अब कई बार क्या होता है, जहां जहां पर टच सेंसर है, जैसे आप लोग आयरनिंग कर रहे हैं तो पावर सप्लाई होना है आपका, आपका प्रेस करें, जैसे आपको लगता है कि अर्जेंट कॉल आया और आपका हाथ हटा उससे प्रेस से, वो 1 या 2 सेकंड वेट करेगा, 3 सेकंड, फिर ऑटोमेटिक शट ऑफ कर देगा, आपको ऑटोमेटिक टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, फिर आपका कपड़ा जलने से बच जाएगा। तो ये भी आपका एक पेटेंट। तो दो मैकेनिज्म हो गए। तो प्रॉब्लम को सोल्व करने के 2-3 तरीके हो सकते हैं, तो हर तरीके का अपना पेटेंट हो सकता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि आपका जो भी सोल्यूशन है अगर किसी प्रॉब्लम को सोल्व कर रहा है, नोवल है, तो आप पेटेंट के लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर एक ऑटो टाइमर है, वो 3 या 4 सेकंड वेट करेगा, अगर 3-4 सेकंड में आपने वापस हाथ नहीं लगाया तो ऑटो शट ऑफ कर देगा, और अगर आपने हाथ लगा देता तो कंटिन्यू कर लेंगे, क्योंकि 1 सेकंड में कपड़ा जलता भी नहीं है, 1 या 2 सेकंड में। तो ये सब चीजें हैं। अब ये भी एक पेटेंट है आपका, जैसे कि आप लोगों को देखते होंगे, आप लोगों की जो कार होती है, अपनी कार या ऑटोमोबाइल्स होती है, उसमें इस तरह कोई मैकेनिज्म नहीं होता कि हम लोग अपना लैपटॉप रख के अपना लैपटॉप पे काम, उस तरह का कोई वो एडजस्टमेंट नहीं होता। आपको टेबल नहीं मिलती आपको कार के अंदर, आप बड़े परेशान होते हो कि क्या करें, है ना। आजकल इसमें तो आपके जो अपने शताब्दी एक्सप्रेस वगैरह उसमें तो आप लोग काम कर सकते हो, लेकिन आपके कार में इस तरह का रेंज, तो इसको इसके लिए इन्होंने एक पोर्टेबल शेल्फ बनाया है। आप एग्जांपल भी देख सकते हो क्या क्या वर्टिकल रिसेप्टिकल कहाँ पर है, ठीक है ना, एक्सटेंडिंग मेंबर। तो इसको आप लोग इट इज पोर्टेबल, मतलब आप अपनी कार में फिक्स कर सकते हो, निकाल भी सकते हो, तो जब जरूरत हो आप इसको कार में लगा सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो इस तरह की जो चीजें हैं जो आपकी किसी प्रॉब्लम को सोल्व कर रही है, वो आपका पेटेंट हो सकता है। लेकिन आप देखिए इन्होंने कितने अच्छे समझा रखा है कि लॉकिंग अरेंजमेंट कहाँ पर है, आपका अटैचिंग मैकेनिज्म कहाँ पर है, रिसेप्टिकल कहाँ पर है, एक्सटेंडिंग मेंबर कहाँ पर है। तो आपको पूरा एक अपना मैकेनिज्म समझाना पड़ेगा कि कैसे ये अटैच हुआ है, कैसे इसके कंपोनेंट्स है और कैसे जुड़े हुए हैं और कैसे फंक्शन कर रहे हैं, तो आपको पेटेंट मिल सकता है। तो ये सब चीजें हैं आपकी थोड़ा ध्यान रखने वाली। और
कुछ चीजें पेटेंट के बाहर भी होती है आपकी, जैसे कि एक मैं एक दो एग्जांपल दूंगा आपको, जैसे कि मियर डिस्कवरी, आपको लगता है कि भोपाल के कुछ झील में आपको कुछ सपोज करो कुछ कोई कोई मिनरल मिल गया आपको जिसकी कोई रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी है, तो इट इज डिस्कवरी, इट इज नॉट अ इन्वेंशन, क्योंकि आपने इसको एग्जिस्टिंग चीजों को आपने डिस्कवर करके लोगों के सामने लेके आया। या आपको कोई जंगल में कोई ऐसी जड़ी बूटी मिली जिससे आपको सपोज करो कोई गैस्ट्रिक इश्यूज या ब्लड प्रेशर उससे प्रॉब्लम खत्म हो रही है, तो क्या आपकी डिस्कवरी है, आप कहोगे साहब ये देखो मेरे को ये पत्ती मिली है इसको चबाओ आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाएगा या ब्लड प्रेशर मेंटेन हो जाएगा, तो आपने क्या किया जंगल से जड़ी बूटी लाया उसको ऐसे कैसे दे दी लोगों को, तो इट्स नॉट एन इन्वेंशन से डिस्कवरी। तो कुछ चीजें पेटेंट के बाहर है, और कई बार क्या होता है केवल आपने दो एलिमेंट को जोड़ दिया जो इंडिपेंडेंट वर्क कर रहे हैं, जैसे आपने एक डस्टर बनाया, तो एक तरफ तो क्या कर रहे हैं, एक तरफ तो आपने वो उसके लिए लगा दिया जो चौक वाले बोर्ड के लिए और कपड़ा लगा दिया, और दूसरी तरफ आपने जो आपके व्हाइट बोर्ड के लिए लगा दिया, तो वो एक जस्ट एक कॉम्बिनेशन है, क्योंकि आप कभी तो व्हाइट बोर्ड के लिए यूज कर सकते हो, कभी डस्टर के सिंपल ब्लैक बोर्ड के लिए यूज कर सकते हो, तो वहां पर दोनों इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं, तो ये एक कॉम्बिनेशन माना जाएगा, इसको पेटेंट नहीं बोल सकते आप। तो ऐसे अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं जिसमें पेटेंट नहीं होते, तो जैसे कि साइंटिफिक प्रिंसिपल जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स, डार्विन थ्योरी, ये पेटेंट के बाहर है आपके, मेथड ऑफ एग्रीकल्चर, मोरलिटी के अगेंस्ट, जैसे कि आपका कोई स्मोकिंग डिवाइस है, तो स्मोकिंग तो वुमेन के लिए हार्मफुल है, ये कोई यूजफुल नहीं है, तो मेथड ऑफ एडल्ट्रेशन ऑफ फूड, खाने में मिलावट करना, तो ये सब चीजें आपकी पेटेंट के बाहर होगी, इसको पेटेंट में नहीं मानेंगे। तो कुछ लॉज है रेडियो एक्टिव एलिमेंट से रिलेटेड, एटॉमिक एनर्जी से रिलेटेड इन्वेंशंस, वो पेटेंट के बाहर है, ठीक है ना, और इंटीग्रेटेड सर्किट को पेटेंट में नहीं माना जाता, तो कुछ कुछ चीजें आपकी पेटेंट के बाहर है आपकी, और कुछ सीक्रेसी डायरेक्शन में भी हो सकता है आपका, है ना, तो वो भी आपका बाहर है, जैसे कि आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट से रिलेटेड हो सकता है, या कुछ एटॉमिक एमुनेशन से रिलेटेड हो सकता है, जो सीक्रेट रखना चाहता है गवर्नमेंट, बाहर नहीं देना चाहता, वो भी आपका पेटेंट के बाहर माना जाएगा। तो ये हल्का सा एक फ्लो चार्ट है। अच्छा, सेकंड यूज ऑफ अ नॉन कंपाउंड और नॉन सब्सटेंस इज नॉट पेटेंटेबल, जैसे कि आपने देखा पैरासिटामोल फीवर के लिए आती है, रिड्यूस फीवर, एंटीपायरेटिक है, अगर आप डिस्कवर करते हो सेम पैरासिटामोल अगर पेन के लिए काम आएगी, टू रिलीव पेन एनाल्जेसिक, तो आपका पेटेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने क्या किया, सेम कंपोजिशन को विदाउट चेंजिंग आपने सेकंड यूज बताया। जब भी आप किसी चीज का सेकंड यूज कंफर्म करते हैं केवल विदाउट एनी चेंज इन कंपोजिशन, तो आपका पेटेंट के बाहर होता है। जैसे कि आपने सुना होगा अभी कोविड में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन भी काफी लोगों ने लिए, तो ये मलेरिया के लिए ऑलरेडी नोन थी, अब कुछ डॉक्टर्स ने बोला साहब इसको आप कोविड इन्फेक्शन में भी ले सकते हो, तो डॉक्टर्स ने क्या बोला, बस ये बोला कि इसको कोविड इन्फेक्शन में ले लीजिए सेम कंपोजिशन को, तो उन्होंने कुछ भी चेंज नहीं, उन्होंने बस एक सेकंड यूज बताया उसका। तो जब सेकंड यूज आप इसको आप बताते हैं उसका, जब सेकंड यूज डिस्क्लोज करते हो, तो उसका पेटेंट ग्रांट नहीं होता, क्योंकि इट्स अ सेकंड मेडिकल यूज, इट्स नॉट अ न्यू प्रोडक्ट और न्यू प्रोसेस, प्रोडक्ट एंड प्रोसेस ऑलरेडी देयर, आपने केवल एक यूज उसका डिस्क्लोज किया है, यूज रिपोर्ट किया है, तो आपका पेटेंट के बाहर होगा। तो इस तरह से आपके पेटेंट्स में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, और आप पेटेंट को दो तरीके से फाइल कर सकते हैं, प्रोविजनल और कंप्लीट। अगर आपको लगता है कि आपके अभी इन्वेंशंस प्रॉपर नहीं हो पाए, आपने अभी पूरा फाइनल नहीं किया, उसमें कुछ डेटा आप ऐड कर सकते हैं एक साल के अंदर, तो आप प्रोविजनल अप्लाई कर दीजिए, बट विद इन 12 मंथ यू नीड टू गिव द कंप्लीट डेटा। उसमें हो सकता है आपका कुछ एक्सपेरिमेंट पेंडिंग हो रहा हो, या पर्टिकुलर मटेरियल पे आपने टेस्टिंग नहीं की हो, तो आप टेस्ट करके उसके रिजल्ट भी इनकॉर्पोरेट करके फाइनल डेटा दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, तो प्रोविजनल और कंप्लीट, ये दिस इज द स्ट्रक्चर, टाइटल, then field of invention, then background, then object, then summary, then drawings, then claims, then abstract. ये एक आपको format होता है। अगर कुछ लोग यहाँ पर M.Tech के भी अगर students होंगे तो समझ सकते हैं कि अगर वो paper लिखते हैं तो generally सब चीजें लिखते हैं। लेकिन आप एक चीज यहाँ पर देखिए जो missing है, claims. Claims आप अपने paper में generally देते नहीं है। वो claims जो कि आपके invention में unique होता है, paper में कोई आप लोग claim नहीं देते, लेकिन invention में आपको patent के लिए आपको claim देना पड़ेगा। और टाइटल शुड बी सिंपल, लाइक फोल्डेबल चेयर, अ मल्टी डायरेक्शनल स्विच, अ मेथड ऑफ वाटर प्यूरिफिकेशन, प्रोसेस टू कंडेंस्ड वाटर ड्रॉपलेट, अ मोबाइल एंड ऑटोमेटेड अपैरेटस फॉर शिफ्टिंग ऑफ गुड्स। तो एक सिंपल टाइटल आप दे सकते हैं, कोई कॉम्प्लेक्स टाइटल की देनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल, डिस्प्ले स्क्रीन फॉर विजुअली इम्पेयर्ड, तो ये आप दे सकते हैं। और ड्रॉइंग्स के रिगार्डिंग मैं बताना चाहूंगा आपको कि ड्रॉइंग्स में आपको रेफरेंस नंबर्स देना है, 1, 4, 5, 7, 6, 8, जो भी देना चाहे, लेकिन जो इसका पार्ट है
वो आप कहाँ समझाएंगे? स्पेसिफिकेशन में। यहाँ केवल आप नंबर दे देंगे और स्पेसिफिकेशन आप लोग एक्सप्लेन करेंगे, वन डिनोट्स व्हाट, फोर डिनोट्स व्हाट, फाइव डिनोट्स। जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको फटाफट, देखिए आप, दो मिनट लगेगा मुझे। ये देखिए आप, यहाँ पर आयरन लेफ्ट, ये आयरन टेन, दिस इज द टेन आयरन, लेकिन मैंने यहाँ आपको समझाने के लिए लिखा, लेकिन ये ड्रॉइंग में मैं लिखता नहीं हुआ, ड्रॉइंग में केवल मैं टेन लिखूंगा, लेग्स 22A एंड 22B, तो ये लेग्स हैं, यहाँ पर मैं 22A 22B नाम दे दिया। स्पेसिफिकेशन में मेंशन करूंगा 22A डिनोट्स व्हाट, 22B डिनोट्स, दिस इज द प्रैक्टिस, दिस इज ऑफिस प्रैक्टिस अडॉप्टेड बाय अस, तो ध्यान रखना आपको। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, नाम और रेफरेंस नंबर दोनों दे सकते हैं, जैसे कि 103 ह्यूमिडिटी सेंसर, तो 103 लिख दिया आपने, लेकिन दोनों लिख दिया आपने। टेम्परेचर सेंसर, टेम्परेचर सेंसर भी 103 है, मॉइस्चर एनी सेंसर के भी 103, तो ये इन्होंने तीनों का नाम दे दिया। फिर डिस्प्ले आपका 105 है, तो 105 दे दिया। तो आपको उसको रेफरेंस नंबर भी एलोकेट करना है कि इस पर्टिकुलर पार्ट को आप किस नंबर से डिनोट करना चाहते हैं। अब जैसे कि ये एग्जांपल देखिए आप, ये बेसिकली ये जो अपने जो पौधे होते हैं उनको उनको लाइट देने के लिए काम आ रहा है सिस्टम, ये लाइटनिंग करता है जहां पौधे पे, जैसे जहां पर सूरज नहीं आता, इंडोर प्लांट्स के लिए है, आप आर्टिफिशियल लाइट दे रहे हो, तो जहां पर भी इन्होंने करके प्लांटर बॉक्स है, 103 है, तो इन्होंने 103 लिखा था, प्लांटर बॉक्स मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, सपोर्ट भी 105 है, तो 105 था यहाँ पर, मैंने सपोर्ट भी आपको समझाने के लिए लिखा है। तो इसी तरह आपको जब नंबरिंग करनी है तो इस तरह से नंबरिंग करनी है, लेकिन स्पेसिफिकेशन आपको मेंशन करना है कि ये क्या चीज है। अब कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, आप लोग कैसे कंपेयर करेंगे अपने पेटेंट को दूसरे पेटेंट से। जैसे कि अब जैसे जेल पेन का आपको पेटेंट फाइल करना है, तो आप क्या बोलेंगे आप लोग कि फाउंटेन पेन तो लिक्विड इंक यूज करता है, हम लोग जेल विस्कस फॉर्म में यूज कर रहे हैं, तो दिस इज द डिफरेंस। वो लोग क्या करते हैं, शार्प फाउंटेन पेन में शार्पनिंग विद फीडर, और हमारे पास क्या ओनली वन टिप, सिंगल टिप है हमारे पास, फिर हम क्या बोलते हैं उससे पॉसिबिलिटी ऑफ लीकेज ज्यादा, हमारे लीकेज की पॉसिबिलिटी मिनिमल है। तो आप जब बैकग्राउंड में डिस्कस करते हैं कि पुराने वाले सिस्टम में क्या प्रॉब्लम थी और आपके सिस्टम में क्या प्रॉब्लम आप दूर कर रहे हो, तो ये आप थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर सकते हो बैकग्राउंड सेक्शन में। दूसरी बात, आप जो भी आर्टिकल को नाम देंगे उसको फंक्शन फॉर्म में देंगे, आप ब्रश के लिए यूज करेंगे क्लीनिंग आर्टिकल, क्योंकि ब्रश से तो नाउन हो गया, तो आपको क्या करना है, कोशिश करना है उसको एक्सप्लेन किस तरह से करना है, क्लीनिंग आर्टिकल ग्रुप, ठीक है। देन कैमरा के लिए आप लोग यूज कर सकते हैं इमेज कैप्चरिंग यूनिट, क्योंकि कैमरे का काम क्या है, इमेज कैप्चर करना, तो उसको हम इमेज कैप्चरिंग यूनिट बोल सकते हैं। पेन और पेंसिल को आप लोग क्या कर सकते हो, राइटिंग इंस्ट्रूमेंट, ये आप लोग कर सकते हैं। अगर कुछ लोग मैकेनिकल से हैं तो बॉल बियरिंग को बोल सकते हैं, प्लूरलिटी ऑफ बॉल्स। आप लोग इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक से हैं तो बैटरी को बोल सकते हैं आप इलेक्ट्रिकल पावर सोर्स और इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। ट्रांसफार्मर को बोल सकते हैं गैल्वेनिकली आइसोलेटेड इलेक्ट्रिकल कपलिंग मीन्स, स्प्रिंग को एनर्जी स्टोरिंग मीन्स, और नेल स्क्रू और रिवेट को बोल सकते हैं फास्टिंग मीन्स। तो आपको क्या करना है, इसको फंक्शनल रूप में डिपिक्ट करना है को नाउ, ताकि आपको पेटेंट फंक्शनल लगे, ऐसा नहीं आपने नेल्स बोल दिया, स्क्रू बोल दिया, वो हाँ। ओके, सो ये चीज है। अब मुझे सर एक स्टूडेंट का सर आप खोलिए सर, आप मुकेश सर, सर कैन यू अलाउ वन स्टूडेंट टू रीड दिस डॉक्यूमेंट, दिस पेज, वन सेकंड सर, किसी, क्योंकि उनका उनका अपने को इंटरेक्शन चाहिए बच्चों का। I have allowed 2-3 students to talk. Only two, दो भी चलेगा। करमवीर, are you listening? करमवीर? Yes sir. करमवीर, ये आप लोग आप MTech कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं? बीटेक कर रहे हैं आप? Yes sir. अच्छा, ये basically अपना claim का structure होता है, थोड़ा सा ये data input device से धीरे-धीरे पढ़ना आप, data input device comprising, धीरे-धीरे पढ़ो। A data input device comprising an input surface adapted to be locally exposed to pressure force. A sensor means, yes sir? नहीं बोलते जाइए।
A sensor means disposed below the input surface for detecting the position of pressure. तो हमने एक डेटा इनपुट डिवाइस का क्लेम किया है. अब इन्होंने बोल दिया, मेरे को थोड़ा इजी हो जाएगा. अ डेटा इनपुट डिवाइस कंप्राइजिंग. अब डेटा इनपुट डिवाइस में क्या क्या है हम थोड़ा देखते हैं. एन इनपुट सरफेस एडेप्टेड टू बी लोकली एक्सपोज टू प्रेशर और प्रेशर फोर्स. एक ऐसा सरफेस है जहां पर हम लोग प्रेशर लगाते हैं. जैसे आप लोग कीबोर्ड पे क्या करते हो, प्रेशर ही तो लगाते हैं. प्रेशर लगाते अभी तो की या आर या टी प्रिंट होता है या डिस्प्ले होता है. A sensor means disclosed below the input surface for detecting the position of the pressure. एक sensor mean है नीचे जो सेंस करा कि आपने प्रेशर कहाँ लगाया. आपने कंट्रोल पी तो नहीं दबाया, आपने कंट्रोल एस तो नहीं दबाया, वो सेंस कर रहा है और फिर कमांड ले रहा है. तो एक इनपुट डिवाइस को इन्होंने इस तरह से हमने इस तरह से समझाया क्लेम में. तो आप समझ सकते हैं कि उस चीज को हमने इस तरह से वर्डिंग किया है कि उसका एक क्लेम बन जाए. और ये आपका इनपुट डिवाइस आपका कीबोर्ड भी हो सकता है, एक माउस भी हो सकता है, एक जॉयस्टिक भी हो सकता है आपका, और आपका एक टच स्क्रीन भी हो सकता है, फिंगरप्रिंट रीडर भी हो सकता है, और इवन टचपैड भी हो सकता है. तो एक पर्टिकुलर इनपुट, ये इतने सारे आपके इनपुट हो सकते हैं उसमें. तो आप लोग समझ रहे हैं क्या लैंग्वेज का क्या इशू है. अब हमने उसको पूरा फंक्शनली समझाया कि क्या कैसे काम कर रहा है. यस सर. अब डॉक्टर और करमवीर, ये क्लेम पढ़िए आप, ये वाला वॉशिंग मशीन का. A washing machine 100 comprising a drum section 10, a motor 20, a temperature sensor 30, a water intake 40, a water outlet 50, a weight sensor 60. हाँ बस रुक जाइए रुक जाइए. ये क्लेम नंबर वन है. हमने एक वॉशिंग मशीन को हमने 100 नाम दे दिया, 100 नंबर दे दिया उसको. उसमें क्या क्या है देखिए आप. ड्रम सेक्शन को 10 नंबर दे दिया, मोटर को 20 दे दिया, टेम्परेचर सेंसर को 30 दे दिया, वाटर इनलेट को 1040 दे दिया, वाटर आउटलेट को 50 दे दिया, वेट सेंसर को 60 दे दिया. तो हमने असाइन कर दिया नंबर कि ये, क्योंकि ड्राइंग में हमको नंबर देने हैं, ठीक है. लेकिन यहाँ ब्रैकेट में लिखा हुआ है क्या है, टेम्परेचर सेंसर 30. अब ये क्लेम नंबर वन में सारे कंपोनेंट्स आ गए. अब डिपेंडेंट क्लेम सेकंड पढ़ेंगे. पढ़िए करमवीर प्लीज. द वॉशिंग मशीन 100 एज क्लेम्ड इन क्लेम 1 वेयर इन द ड्रम सेक्शन 10 इज मेड ऑफ मेटल एंड हैविंग सिलिंड्रिकल शेप. अब हम इसको हम लोग क्वालिफाई कर रहे हैं कि इसमें ड्रम सेक्शन की कैरेक्टरिस्टिक क्या है. वो नॉर्मल ड्रम सेक्शन है या पर्टिकुलर ड्रम सेक्शन है. तो यहाँ पर हमने आइडेंटिफाई किया वो मेटल का बना हुआ और सिलिंड्रिकल शेप का है. तीसरा पढ़िए. द वॉशिंग मशीन 100 एज क्लेम्ड इन क्लेम 1 वेयर इन द मोटर 20 इज सर्वो मोटर. अब जो मोटर है, जो मोटर 20 उसका नेचर क्या है, वो नॉर्मल मोटर है सर्वो मोटर है, यहाँ हमने आइडेंटिफाई किया. और लास्ट क्लेम पढ़िए. The washing machine 100 as claimed in claim 1 wherein the water inlet 40 has tubular shape. तो हम लोग आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि डिपेंडेंट क्लेम है उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है. तो मुकेश सर आप भी समझ पा रहे हैं ना क्या चल रहा है. बेसिकली डिपेंडेंट क्लेम में हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि ये कंपोनेंट का नेचर कैसा है. एलईडी स्क्रीन वेयर इन द एलईडी स्क्रीन इज 15 इंच मिनिमम, उसे छोटी नहीं चलेगी. तो हमको क्वालिफाई करना है कि किस नेचर का एलईडी स्क्रीन होना चाहिए, कि किस नेचर का डिस्पेंसर होना चाहिए, कितने साइज होनी चाहिए. तो हम यहाँ क्वालिफाई करते जा रहे हैं. तो ये क्लेम में आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपकी लिमिटेशन क्या है. आप इनडेफिनेट क्लेम नहीं कर सकते. आपको कुछ डिफाइन करना पड़ेगा. वेरी गुड वेरी गुड करमवीर. करमवीर इस क्लेम पर पढ़िए आप. एथलेटिक शूज को. एथलेटिक शूज कंप्राइजिंग अ लेफ्ट अपर पोर्शन, अ राइट अपर पोर्शन, a sole portion integrally connected to said left portion and to said right portion and means for detectively fastening said left upper fastening said left upper portion to the said right upper portion. Yes sir. अब आपको drawing में दिख रहा है left portion क्या है, right portion क्या है, detachable means क्या है, sole portion क्या है. अब इस claim में आप देखिए लेफ्ट अपर पोर्शन को भी हमने डिफाइन किया, राइट अपर पोर्शन को भी डिफाइन किया है, सोल पोर्शन को हमने डिफाइन किया. सोल पोर्शन क्या है, जो दोनों से कनेक्ट है, उनके बीच नीचे आ रहा है. और सोल पोर्शन इंटीग्रली कनेक्टेड टू सेड लेफ्ट एंड सेड राइट पोर्शन एंड मींस फॉर डिटेचेबली फास्टनिंग सेड लेफ्ट पोर्शन टू द सेड. अब इन जो लेफ्ट पोर्शन है राइट पोर्शन, इसको पास भी तो ले जाएंगे तभी तो आपका जूता फास्टन होगा, बंधेगा, वरना तो पैर आपका ढीला रहेगा. तो उसको इस तरह समझा रखा है. अब आप समझ रहे हैं ना कि किस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं. हम लोग उसके स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कैसे स्ट्रक्चर है और कैसे काम करता है. तो ये आपका क्लेम का एक तरीका होता है.
अब और कोई स्टूडेंट को अपन ओपन कर सकते हैं, वन मोर स्टूडेंट अदर देन करमवीर फॉर दिस क्लेम? या डॉक्टर सुधीश वांट टू रीड? सुधीश सर, राहुल कुमार इज रेडी. दीपक, राहुल कुमार इज सेइंग दैट आई विल रीड. ओके राहुल. यस सर, जो बोल रहे हैं सर, आई थिंक करमवीर कैन ऑल्सो. करमवीर आप बोल दीजिए. Carbonating a beverage, a method of carbonating a beverage comprising the step of providing a first and second holding tank, filling the first holding tank with water, filling the second holding tank with CO2, pumping the CO2 from the second holding tank to the first holding tank, and the water and CO2 in the first tank for a predetermined time. तो देखिए आप कैसे इस ये प्रोसेस पेटेंट प्रोसेस क्लेम है. मेथड ऑफ कार्बोनेटिंग बेवरेज, तो अपन ने दो टैंक लिए, फर्स्ट होल्डिंग टैंक एंड सेकंड होल्डिंग टैंक. एक पे हमने वाटर भरा, एक पे कार्बन डाइऑक्साइड पंप किया. अब कैसे देख यहाँ लिखा हुआ है, पंपिंग द कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द सेकंड होल्डिंग टैंक टू द फर्स्ट होल्डिंग टैंक. जो कार्बन डाइऑक्साइड था जो सेकंड टैंक से फर्स्ट होल्डिंग टैंक में अपने ट्रांसफर किया, फिर उनको एजिटेट किया, मिक्स किया, ठीक है, फॉर अ प्रीडिटरमाइंड टाइम. तो ये प्रोसेस क्लेम है. तो ये एक सैंपल से आपको कैसे क्लेम करना है, तो सिंपल. लेकिन आपको देखिए आप सीक्वेंस देखिए, आपको सीक्वेंस बनाना पड़ता है कैसे आपका इन्वेंशन कैसे फ्लो कर रहा है, कैसे जा रहा है. एनी पर्सन फ्रॉम मैकेनिकल साइड? दीपक, दीपक अभी पढ़ना चाहेंगे? दीपक, ये सर आपका जो गैस बर्नर होते हैं ना अपने, मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ. जो आपके गैस, आपने देखा होगा कई बार आपका गैस, आप नॉब ओपन करते हैं और गैस चालू रह जाता है और बर्नर चालू नहीं रहता, लेकिन गैस सप्लाई चालू रहती है. तो उस केस में आपका लीकेज हो जाता है, तो आपको थोड़ी देर बाद स्मेल आने लगती है, फिर आप बंद करते हो. उसको रोकने के लिए एक मैकेनिज्म डेवलप किया है हमने, मतलब हमारे इन्वेंटर ने. तो इस मैकेनिज्म के थ्रू आप जैसे आपका बर्नर अगर चालू नहीं है और गैस नॉब ओपन है, तो गैस नॉब को ऑफ कर देगा. तो ये मैकेनिज्म है. तो करम, किसको बोलना चाहेंगे आप, किसी को वॉलंटियर करना चाहेंगे इसको पढ़ने के लिए? ओके सर, हाँ सर, एक करमवीर को कर दीजिए, करमवीर को कर दीजिए. हाँ, करमवीर करमवीर इज ऑलरेडी अलाउड. यस सर, हाँ पढ़िए करमवीर, पढ़िए. हाँ कर. A device for automatically switching off a stove having a fuel control knob 8 to control flow of fuel to the burner 1 of the stove. Said device comprising of a temperature sensor 2 positionized close to the burner 1. A connecting rod 3 connecting the temperature sensor 2 to a latching rod 4. A spiral spring 12 loaded ratchet wheel 5 mounted below the knob 8 and adapted to the rotate anti-clockwise direction by a projection 7 on the top side of the wheel 5, characterized in that when the wheel 5 is rotated anti-clockwise and the burner 1 switched on, the temperature increase causes the temperature sensor 2 to push the latching rod 4 to latch the lock 1 of the teeth of the leather wheel 5. Don't bring the bone reduction in units on the burner 1 consecutive to the execution of a flame. The temperature sensor 2 retract to release the wheel 5 where
upon the resultant clockwise rotation of the wheel 5, the projection on the wheel 7 pushes the knob 8 to switch off position to the cut of fuel supply to the stove. तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पर, जो सेंसर टू देखिए डायग्राम में, आप सेंसर टू देखिए सर, तो ये सेंस कर रहा है टेम्परेचर, ये सेंस कर रहा है टेम्परेचर को प्लस नॉब को। अगर नॉब ओपन है इसका मतलब गैस अंदर जा रहा है और टेम्परेचर हाई है, तो समझ जाएगा कि गैस चालू है और फ्यूल भी चालू है और गैस भी चालू है, और मतलब फ्लेम आ रही है। लेकिन अगर फ्लेम नहीं आ रही है, इसका मतलब टेम्परेचर ऑटोमेटिक डाउन हो जाएगा फ्लेम नहीं आ रही तो, लेकिन नॉब ओपन है तो ये मैसेज भेजेगा या सेंस करेगा और कमांड देगा, एग्जीक्यूट करेगा, तो आपका नॉब बंद हो जाएगा। तो ये काफी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सोल्व कर रहा है आपकी। तो इस तरह के जो सोल्यूशन है, तो आप पेटेंट के लिए आप जा सकते हैं। और फिर इस तरह से आपके ये कुछ और एग्जांपल मैंने लिए आपके, ये देख सकते हैं आप, जो आपका जो प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म फॉर इन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, जैसे आपके मोबाइल पे जो स्क्रेचेज आ जाते हैं गिरते हैं, तो उसके लिए दो पेटेंट्स मेरे को मिले हैं कुछ, तो वो इस तरह से पेटेंट है। ये आपको इम्पैक्ट को जो सीधा गिरता है मोबाइल, तो एक इसमें एक मोटर लगा रखी है, वो मोटर आपको इस तरह से मैनेज किया हुआ है इसमें कि जैसे आपको मोबाइल गिरेगा सरफेस पे, तो उससे पहले ये डिटेक्ट कर लेगी कि ओरिएंटेशन मोबाइल का क्या है और ओरिएंटेशन को शिफ्ट कर देगा ताकि आपके मोबाइल आपका एजेस की तरफ से गिरे। अगर स्क्रीन की तरफ से गिरता है तो स्क्रीन टूट सकती है, लेकिन ये मोटर इसको इस तरह से रोटेट करेगा कि आपका मोबाइल एजेस की तरफ से गिरे ताकि मिनिमम लॉस हो आपका स्क्रीन का। तो ये एक पेटेंट हमको मिला है एक प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए। दूसरा पेटेंट हमको ये वाला मिला है इसका, जिसमें आपने क्या किया है, जैसे इसमें आपने कुछ ये लगा रखे हैं जिसको बोलते हैं प्रोपल्शन एलिमेंट, ये 302। तो ये मोबाइल पे आप जब लगाते हैं, तो जैसे मोबाइल आपका गिरता है नीचे की तरफ, तो प्रोपल्शन एलिमेंट से क्या गैस निकलती है, तो आपकी स्पीड धीरे हो जाएगी मोबाइल की और धीरे गिरेगा वो, और धीरे गिरेगा तो डैमेज कम होगा। तो इस तरह के नए नए सॉल्यूशंस आपके हैं जिनको पेटेंट किया जा रहा है। स्टूडेंट्स भी इससे थोड़ा सीख सकते हैं, समझ सकते हैं क्या क्या पेटेंट कर सकते हैं। सर, एक इससे पहले मोबाइल वाला जो आपने एग्जांपल दिया वो सर एक बार और रिपीट कर देंगे सर? हाँ, बेसिकली ये क्या है, इसमें क्या होता है, आपका प्रोटेक्टिंग मैकेनिज्म है जो आपका एक्टिवेट हो जाएगा और आपके रोटेशन को कंट्रोल करेगा, और आपके मोबाइल के रोटेशन को इस तरह से कंट्रोल करेगा लेंथ एंड विड्थ में, लॉन्गिट्यूडनल और हॉरिजॉन्टल में, कि आपको मोबाइल का जो गिरने की पोजीशन हो वो आपकी एज वाइज हो। और अगर आपको फिर भी डाउट है तो ये पेटेंट नंबर में लिखा हुआ है US 8903519B2, इसको आप, ये 5-6 पेज का डॉक्यूमेंट है, इसको आप चाहो तो एक बार गो थ्रू कर सकते हो। तो इसमें क्लियर कट बता रखा है, डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स है कि कैसे ये जब गिरता है तो इसकी पोजीशन मैनेज करता है, ये मोटर मैनेज करती है इसकी पोजीशन कि वो एज पे गिरे ताकि स्क्रीन इसकी खराब नहीं हो, टूटे नहीं। तो ये कुछ सॉल्यूशंस हैं आपके जो पेटेंट में आपको पेटेंट में हेल्प कर सकते हैं। इस तरह के अगर आप सॉल्यूशन सोच पा रहे हैं तो पेटेंट आपको ग्रांट हो सकता है। मैंने आपको प्रोसीजर के बारे में ज्यादा नहीं बताया, लेकिन मैंने आपको बताया किस तरह की चीज पेटेंट होती है, ताकि आपको आपको उस तरह से आपको सोचने की वो मिल सके, मतलब गाइडेंस मिल सके। तो ये अपना आज का सेशन था, और नाउ वी कैन ओपन द फ्लोर फॉर क्वेश्चन। 3 क्वेश्चन ऑलरेडी है अपने। निकिता वस्त ने बोला आपका कि प्रोसेस टू फाइल द पेटेंट फॉर इज सेम और डिफरेंट? दोनों का प्रोसेस सेम है, प्रोसेस पेटेंट और प्रोडक्ट पेटेंट सेम तरीके से फाइल होते हैं, लेकिन उसमें आपका प्रोसेस क्लेम होता है, यहाँ पर प्रोडक्ट क्लेम होता है। यहाँ पर आप स्टेप्स क्लेम करते हो प्रोसेस में, प्रोडक्ट में आप कंपोनेंट क्लेम करते हो। सर, MRF मेक्स टायर्स, देन व्हाई मोस्ट ऑर्डरली क्रिकेटर्स यूज MRF लोगो इन देयर लोगो? तो MRF उसको पैसा देती है ना भाई, उसका एडवर्टाइजमेंट हो रहा है, तो MRF बोलती है हमारा लोगो आप बेट पे लगाओ, हमारा एडवर्टाइजमेंट होगा और हम ऑर्गेनाइजर को इतना पैसा देंगे। तो ये तो एडवर्टाइजमेंट है, दिस इज एडवर्टाइजमेंट पर्पस, उसमें कोई दिक्कत। एक राहुल कुमार बोलते हैं, सर इफ यू प्ले एनी गेम एंड अपलोड दिस वीडियो इन यूट्यूब, द अनदर वन पर्सन प्लेइंग द सेम गेम एंड अपलोड इट, देन व्हाई यूट्यूब नॉट क्रिएट द कॉपीराइट क्लेम? एक्चुअली ये देखना होगा कि गेम किस नेचर का है, गेम एक नॉर्मल गेम है टेक्निकल। राहुल आप आ सकते हैं ऑनलाइन? राहुल सर, राहुल को ऑनलाइन करिए एक बार। हेलो राहुल,
यस हेलो सर. हाँ राहुल आपका yes, sir, आपका जो आप बता रहे हो गेम किस नेचर का गेम है आपका सर? वो ऑनलाइन गेम कोई सा भी हो लाइक फ्री फायर पबजी कोई सा भी हो, बट सर अगर सेम पर्सन अगर खेल रहा जैसे मैं खेल रहा हूँ सर गेम और आप उस गेम को खेल रहे हो और यूट्यूब में अपलोड कर रहे हो तो सर वाई मतलब कि क्यों यूट्यूब कॉपीराइट क्लेम नहीं देता है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो गेम तो जो गेम तो डेवलप थर्ड पार्टी ने किया है ना, आप तो अगर उसको प्ले कर रहे हो तो आप अपने अंदाज में प्ले कर रहे हो, अपने अंदाज में प्ले कर रहा है तो इसमें कोई लीगल इम्प्लीकेशन नहीं है. मैं भी उस गेम को खेल के अपलोड कर सकता हूँ, क्या दिक्कत है उसमें? क्योंकि सर प्रोसेस तो सर सेम है ना दोनों का, प्ले मतलब गेम प्ले करना है फिर एंड करना है, तो आप भी वही चीज करेंगे ना, प्ले करेंगे फिर एंड करेंगे, तो सर इस चीज में मेथड या अप्लाई क्यों नहीं होता कॉपीराइट क्लेम पे? मेथड और प्रोसेस ऑफ प्लेइंग गेम इज नॉन पेटेंटेबल, तो उसमें कोई इशू नहीं आएगा क्योंकि गवर्नमेंट ने उसको पेटेंट के लिए मना कर रखा है कि मेथड ऑफ प्लेइंग गेम इज नॉट पेटेंटेबल, तो उसमें कोई इशू नहीं होता. ओके सर थैंक यू. एक इंक्वायरी और थी मुझे दिख रही है, एक मिनट. ये जो डुप्लीकेट प्रोडक्ट के लिए राहुल कुमार ने लिखा था कि डुप्लीकेट प्रोडक्ट के लिए कंपनीज कार्रवाई क्यों नहीं करती, उनको पता है डुप्लीकेट? क्योंकि कई बार क्या होता है डुप्लीकेट प्रोडक्ट वाले एक तो रूरल एरियाज में ज्यादा होते हैं जैसे कि छोटे सिटीज में, तो वहां पर कंपनीज के पास इतने ऑफिसर नहीं होते उनको वहां पर मैनेज कर सके. दूसरी बात है उनका जो बड़ी कंपनीज का जो टारगेट सेक्टर है वो बड़े बड़े रिच लोग होते हैं, तो उनको पता है जो लोग अफोर्ड, आपको भी पता है कि अगर नाइकी की शर्ट अगर 100 रुपीज में दे रहे हो तो डुप्लीकेट है, तो आप क्यों ले रहे हो नाइकी के शर्ट 100 में? क्योंकि आपको पता है आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे, आपको आपको इतना पे नहीं करना. लेकिन जिसको पता है कि नाइकी की शर्ट लेनी है उसको पता है वो शोरूम पे मिलती है और उसकी मिनिमम प्राइस 400-500 से कम नहीं होगी, तो कंपनी को लोगों का माइंडसेट पता है और ये पता है कि वो नाइकी की जो कुछ और भी बेचेगा तो लोग वहीं से लेंगे, तो इसलिए कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता. लेकिन कभी कभी रेट रेट वगैरह लगाते हैं कभी कभी बड़े शहरों में, लेकिन छोटे शहरों में जनरली रेट नहीं लगाते क्योंकि पुलिस कहीं पर कोऑपरेट नहीं कर पाती, उनको नॉलेज नहीं होती कॉपीराइट लॉ की, तो ये सब इश्यूज है. थैंक यू. मुकेश सर एनी क्वेश्चंस फ्रॉम एनी अदर स्टूडेंट्स ऑफ फैकल्टी, वी कैन टेक इट. अच्छा मैं पूछना चाह रहा था सर जी, मतलब बी वाले स्टूडेंट के करियर पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है आईपीआर में अगर कोई बच्चा कुछ करना चाहे? अच्छा जैसे आप किसी भी पर्सन की खुद की इंटेलेक्ट कोई प्रॉपर्टी तो उसका मतलब कॉपीराइट जो भी कराना है करा दे, लेकिन करियर पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ? करियर पॉइंट ऑफ व्यू से सर इसमें तो पेटेंट अटॉर्नी का एग्जाम होता है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करवाती है, वो क्लियर कर सकते हैं और उस अपने कंसल्टेंट बन सकते हैं. एक पेटेंट एग्जामिनर का भी एग्जाम होता है जो ये यूपीएससी के थ्रू होता है, अब तो पेटेंट ऑफिस खुद करवा रहा है, वो भी आप क्लियर करें. क्लास 1 गजेटेड ऑफिसर बन सकते हैं आप, ग्रुप ए गजेटेड, और आप बीटेक के बाद लॉ भी कर सकते हैं और अपना एक प्रैक्टिस भी एस्टेब्लिश कर सकते हैं, और या फिर लॉ फर्म में एज ए टेक्निकल एक्सपर्ट आप जुड़ सकते हैं. जैसे कोई पेटेंट आया तो उसको एनालाइज करना, उसके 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 पार्ट्स को अलग अलग देखना, एनालाइज करना, उसकी नोवेल्टी सर्च करना, उस पर कोई उसको कंपेयर करके कंपेरेटिव रिपोर्ट बनाना, काफी सारे काम है, तो टेक्निकल एनालिसिस भी आप जा सकते हैं. तो 2-3 एरिया में अपन लोग काम कर सकते हैं, तो इसमें काफी अच्छा करियर है. फॉरेन क्लाइंट से भी काम करने को मौका मिलता है आपको, ऐसा नहीं है. लेकिन ये कि आपको फ्लेक्सिबल होना पड़ता है क्योंकि जो एक्चुअली इसमें क्योंकि टेक्निकल रिक्वायरमेंट है तो लोगों के टाइम मतलब काफी, आपको रात को 9-10 बजे तक भी काम करना पड़ता है कई बार, क्योंकि दूसरे दिन हियरिंग हो सकती है आपकी, सबमिशन हो सकते हैं, तो थोड़ा सा बिजी शेड्यूल रह सकता है आपका, ये है. बाकी अच्छा मतलब इट कैन बी गुड करियर, काफी लोग ऑप्ट कर रहे हैं अभी, बीटेक वाले भी आरएस में एनालिटिक्स वगैरह में, पेटेंट एनालिटिक्स वगैरह. थैंक यू सर. नोवेल्टी चेक करने के लिए एक वेबसाइट है, कैसे चेक करेंगे नोवेल्टी? इसकी कोई स्पेसिफिक वेबसाइट नहीं है, आप लोग इंडियन पेटेंट पे जा सकते हैं, इंडियन पेटेंट सर्च पे जा सकते हैं, गूगल पेटेंट से, यूएस पेटेंट से आपका, ठीक है ना, एक यूरोपियन पेटेंट का भी अलग से सर्च इंजन है, ठीक है, तो सबके अपने अपने हैं. और अगर आपको आपको लगता है सारे सर्च इंजन एक जगह मिल जाए आपको, तो उसके लिए पेड डेटाबेस होता है, थॉमसन का भी होता है और 2-3 क्रिस्टल ऑर्बिट का भी है. तो एक्चुअली वो स्पेशलाइज सर्विस है, जनरली लोग क्या करते हैं हायर कर लेते हैं कि हमें पूरा सर्च करके दो सर, तो सर्विस एजेंसी को हायर कर लेते हैं, फिर एजेंसी पूरा सर्च करके देती है, क्योंकि पेड डेटाबेस का सब्सक्रिप्शन एक दिन के लिए नहीं मिलता, आपको साल भर के लिए मिलता है जनरली, है ना, तो ये एक लिमिटेशन है. तो इसलिए जनरली क्या करते हैं लोग, कंसल्टेंट से सर्च करवा के अपना रिपोर्ट के बेसिस पे आगे बढ़ते हैं.
सर हम लेक्चर नोट्स प्रिपेयर करते हैं, अगर वो कहीं से लेक्चर नोट्स से बुक नहीं है, चैप्टर नहीं है, क्या हम उस लेक्चर नोट्स जो है वो कि पेटेंट में आएगा या उसको कॉपीराइट का? वो कॉपीराइट में आएगा सर, लेक्चर नोट्स सब कुछ। आपने कुछ नोट्स बनाए अपनी लैंग्वेज में, उसको थोड़ा सा कस्टमाइज किया ताकि स्टूडेंट्स इजीली समझ सके, तो आपको कॉपीराइट है उसको। सर उसका जो प्लेजरिज्म है वो भी क्या चेक होगा? नहीं, प्लेजरिज्म उसका देखो, प्लेजरिज्म के लिए उन्होंने अलग मेथड बनाया। प्लेजरिज्म किसके लिए? अगर आप कोई थीसिस सबमिट करो उसके लिए, या पेपर सबमिट करो उसके लिए। लेकिन आपके जो इंटरनल नोट्स हैं आपके डिक्टेशन के लिए, उसको जनरली प्लेजरिज्म में नहीं काउंट करते। जैसे हमने लेक्चर नोट्स बनाए, अगर वो लेक्चर नोट्स हम यूट्यूब पे अपलोड कर देते हैं या उसको जो उसका थ्योरेटिकल पार्ट है अगर हम उसको अपलोड करते हैं, क्या वो वैल्यूएबल रहेगा सर? हाँ, उसमें कॉपीराइट तो आपका रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई इसको रिप्रोड्यूस करता है तो आप उसको रोक सकते हैं। माय वर्क, दिस इज माय प्रोडक्ट, उसमें कोई दिक्कत नहीं। मैंने कहीं से कॉपी पेस्ट लिया है, मैटर को पिक मैंने कॉपी किया, उसके बाद मैंने लेक्चर नोट्स तैयार किया और मैंने उसको यूट्यूब पे अपलोड, क्लेम नहीं आएगा सेकंड पर्सन? नहीं, अगर आपने नोट्स अपनी लैंग्वेज में तैयार किए हैं, आपने उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज किया है, तो कॉपीराइट आपका है। आपने अपलोड किया था कि लोग देख सके, लेकिन कॉपीराइट तो आपका रहेगा ना सर। आप जब चाहो तब यूट्यूब से हटा सकते हो। कॉपीराइट तो केवल ब्रॉडकास्ट कर रहा है, बाकी कंटेंट आपका रहेगा सर, कंटेंट पे ओनरशिप आपकी रहेगी। Any question from participants? Okay, thank you, sir. Now I would like to invite our HOD professor for a vote of thanks. Sir, please. Thank you, Rakesh sir. On the behalf of department, I would like to thank our today expert Vikas sir for their knowledgeable and fruitful lecture, and definitely today we become more aware about the IPR, and a student can also think about their career in IPR. I would like to thank our Dean sir to motivate us time to time. I would like to thank our program coordinator Dr. Kumar sir and our faculty member for organizing this knowledgeable workshop, and last but not the least, our student and attendees for attending session attentively. Thank you sir. Thank you sir. Thank you. Okay, thank you sir. Thank you sir. Thank you. Thank you sir. कॉमर्शियली यूज नहीं हो रहा है, फिर कॉपीराइट मेरे ख्याल से नहीं होगा। नहीं, उसको जैसे सपोज करो किसी ने डाउनलोड कर लिया अपने स्टडी पर्पस से, तो कोई दिक्कत नहीं, उसको पढ़ सकता है, उसे लर्न कर सकता है, उसे क्वेश्चन आंसर लिख सकता है एग्जाम में। लेकिन अगर उसी वीडियो को डाउनलोड करके अपने नाम पे चला दे या कुछ उसमें अपना एफिलिएशन शो कर दे कि इट वाज प्रोड्यूस्ड बाय मी, तो गलत है। ओनरशिप जो ऑथर की आइडेंटिटी हाइड नहीं होनी चाहिए, प्लस उससे वो कमर्शियल गेन नहीं करे। उसने अपना यूट्यूब चैनल बना दिया और आपके वीडियो डाल दिए और पैसा उसको व्यूज का पैसा उसको मिल रहा है, तो देट इज रॉन्ग। वहां पर कमर्शियल केवल पढ़ने लिखने के हिसाब से है, केवल आप एजुकेशन पर्पज से है तब आपको फ्री है, तब राइट। अगर उसने कुछ भी पैसा कमा लिया देन इट इज इंफ्रिंजमेंट। ठीक है सर, आज का सेशन काफी अच्छा रहा। ओके, थैंक यू सर। हेलो, थैंक्स टू ऑल। हां राहुल सर, मेरा एक क्वेश्चन है, क्वेरी है सर। जी सर, अगर मैंने कोई नोट्स डाउनलोड किया, कोई पीडीएफ मैंने डाउनलोड किया किसी वेबसाइट से, और मैं उस पर्टिकुलर सेम नोट्स को मैं अपने वेबसाइट में अपलोड करता हूं, सर ये कॉपीराइट में आएगा? ये आएगा, क्योंकि आप नाउ यू आर कम्युनिकेटिंग द वर्क टू द थर्ड पार्टी विदाउट परमिशन। ओके, थैंक यू। आप उसको डाउनलोड करके प्रिंट करके अपने पढ़ने के लिए रख लीजिए, आप खत्म बात ये। लेकिन आप किसी को थर्ड पार्टी कम्युनिकेट, फिर तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा ना भाई। बेसिकली आपने क्या उसको किसी को रीडिस्ट्रीब्यूट नहीं करना आपको, है ना, वो थोड़ा इशू हो जाता है। ये थोड़ा ग्रे एरिया, थोड़ा सावधानी से काम करना होता है इसमें, क्योंकि आप ऑनलाइन जैसे डिस्ट्रीब्यूट उसको करोगे शेयर, तो आपके आपका आपका आईपी एड्रेस वगैरह शो कर सकता है, फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है बाद में। सर, और मैंने उसमें एडिट कर दिया जैसे प्रिपेयर्ड बाय राहुल कुमार, जैसे मैंने लिख दिया ऊपर में, ऐसे बिलो में लिख दिया, तो सर ये तो मतलब कि अलग हो जाएगा ना। मैंने सेपरेट कर दिया नोट्स को भी सर, सेपरेट करके फिर मैं अपलोड करता हूँ। तो सर आप अपने पर्सनल नोट्स बनाते हैं, पर्सनल आप अपना आपका लैंग्वेज अपना है, आपका रीवर्ड पैराफ्रेजिंग आपका है, तो फिर तो कोई इशू नहीं, फिर तो आपका वर्क होगा ना, तो क्या दिक्कत है। देन इट इज अलाउड। राहुल, यू कैन कम्युनिकेट टू मी रिगार्डिंग दिस प्रॉब्लम, आई विल सॉल्व दिस प्रॉब्लम। ठीक है सर, ओके सर।
Thanks, Vikas, sir. Okay, sir. For your thank you. Time thank you so much, sir. And this knowledgeable lecture regarding this. चलो ठीक है सर, ठीक है, बच्चों को बेनिफिट होना चाहिए, स्टूडेंट्स को बेनिफिट होना चाहिए अपना, ये है मेरा। थैंक यू सर, थैंक यू। ओके, थैंक यू।